तो आज हम कल हमने 16 चैप्टर गीता का पढ़ा और उसमें हमने देखा कैसे रावण का चरित्र को हमने डिस्कस किया भगवद गीता के 16 चैप्टर के आधार पर। 16 चैप्टर में नरक के तीन द्वार बताए हैं। वो तीन द्वार क्या हैं? काम, क्रोध और लोभ, लस्ट, एंगर एंड ग्रीड। और हमने कैसे डिस्कस किया कल, कैसे रावण जो है इसके मूर्तिमान स्वरूप है। तो आज हम 17 चैप्टर से कुछ श्लोक पढ़ेंगे, फर्स्ट 15 टू 17 श्लोका, एंड फ्रॉम देयर वी विल कंटिन्यू एस्टरडेज थीम। कल हमने कहाँ तक डिस्कस किया रावण का पास्ट टाइम, लॉर्ड राम का पास्ट टाइम कहाँ तक डिस्कस किया? जटायु किलिंग। तो आज हम लोभ के ऊपर थोड़ा डिस्कस करेंगे। तीन जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, लस्ट, ग्रीड एंड एंगर। टुडे वी विल टेक ग्रीड। ओके, सो 17 चैप्टर टेक्स्ट नंबर 1। तो कल किसने पढ़ा था ट्रांसलेशन? गिरिजा प्रभु रेड ना, या टुडे सम माताजी विल हैव टू रीड। हु विल रीड टुडे? नोबडी इज रेजिंग हैंड। आयर माताजी अगेन एज यूजुअल। Yes, thank you. So we'll chant the verses together and then we will read the translation. Arjuna Vacha. You have to chant together, theek hai na? Saath mein chant karna hai. Ye shastra vedemut srijya yajante shraddhayanvita tesham nishtha tuka krishna सत्वम आओ रजस्तमा। हरे कृष्णा। अर्जुन एंक्वायर्ड, ओ कृष्णा, व्हाट इज द सिचुएशन ऑफ दोस हू डू नॉट फॉलो द प्रिंसिपल्स ऑफ स्क्रिप्चर्स बट वर्शिप अकॉर्डिंग टू देयर ओन इमेजिनेशन? आर दे इन गुडनेस, इन पैशन और इन इग्नोरेंस? टेक्स्ट 2। श्री भगवान वाच, त्रिविदा भवति श्रद्धा देहिनां सा स्वभावजा सात्विकी राजसी चैव तामसी चेति तां शृणु। द सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉड हेड सेड, अकॉर्डिंग टू द मोड्स ऑफ नेचर अक्वायर्ड बाय द एम्बॉडीड सोल वंस फेथ कैन बी ऑफ थ्री काइंड्स, इन गुडनेस, इन पैशन और इन इग्नोरेंस। नाउ हियर अबाउट दिस। टेक्स्ट 3। सत्वानुरूप सर्वस्य श्रद्धा भवति भारत श्रद्धामयोयं पुरुषो यो यश्रद्धा स एव स। ओ सन ऑफ भरत, अकॉर्डिंग टू वन्स एग्जिस्टेंस अंडर द वेरियस मोड्स ऑफ नेचर वन इवॉल्व्स ए पर्टिकुलर काइंड ऑफ फेथ। The living being is said to be of a particular faith according to the modes he has acquired. Text 4. Yajante sattvika devan yaksha rakshamsi rajasa pretan bhuta ganams chanye yajante tamasa jana. Men in the modes of goodness worship demigods. Those in the mode of passion worship the demons, and those in the mode of ignorance worship ghosts and spirits. Text 5 and 6. Ashastra vihitam ghoram tapyante ye tapo jana damba ahankara sanyukta kamaraga balanvita karshayanta sharirastam भूतग्रामम अचेतसा मां चैवान्त शरीरस्तम तान विद्धि असुर निश्चयान। दोस हु अंडरगो सिवियर ऑस्टेरिटीज एंड पेनांसेस नॉट रिकमेंडेड इन द स्क्रिप्चर्स परफॉर्मिंग देम आउट ऑफ प्राइड एंड ईगोइज्म हु आर इंपेल्ड बाय लस्ट एंड अटैचमेंट who are foolish and who torture the material elements of the body as well as the super soul dwelling within are to be known as demons. Yeah, this is perfectly fitting Ravana, these qualities. Tamo, rajas aur sattva mein. To rakshas log adhiktar tamo pravritti mein rehte hain. Abhi 7, text 7.
ఆహారస్త్వపి సర్వస్య త్రివిధో భవతి ప్రియా యజ్ఞస్తపస్తతాదానం తేషాం భేదం ఇమం శృణు. ఈవెన్ ద ఫుడ్ ఈచ్ పర్సన్ ప్రిఫర్స్ ఆఫ్ ఈస్ ఆఫ్ త్రీ కైండ్స్ అకార్డింగ్ టు ద త్రీ మోడ్స్ ఆఫ్ మెటీరియల్ నేచర్. ద సేమ్ ఈస్ ట్రూ ఆఫ్ సాక్రిఫైసెస్ ఆస్టరిటీస్ అండ్ చారిటీ. నౌ హియర్ ఆఫ్ ద డిస్టింక్షన్ బిట్వీన్ దెమ్. తో అభి ప్రసాద్ కసే హోతా తీన్ గుణో మే ఉస్కే బారే మే. టెక్స్ట్ 8. ఆయు సత్వ బలారోగ్య సుఖ ప్రీతి వివర్ధన రస్యయా స్నిగ్ధ స్థిర హృదయ ఆహార సాత్విక ప్రియా. ఫుడ్స్ డియర్ టు దోస్ ఇన్ ద మోడ్ ఆఫ్ గుడ్నెస్ ఇన్క్రీస్ ద డ్యూరేషన్ ఆఫ్ లైఫ్, ప్యూరిఫై వన్స్ ఎగ్జిస్టెన్స్ అండ్ గివ్ స్ట్రెంగ్త్ హెల్త్ హ్యాపీనెస్ అండ్ సాటిస్ఫాక్షన్. సచ్ ఫుడ్స్ ఆర్ జ్యూసీ ఫ్యాటీ హోల్సమ్ అండ్ ప్లీజింగ్ టు ద హార్ట్. టెక్స్ట్ 9. కట్వం లవణా తుష్ణ తీక్ష్ణ రుక్షా విధాహిన ఆహార రాజసస్యేష్ఠ దుఃఖ శోకామయ ప్రధా. ఫుడ్స్ దట్ ఆర్ టూ బిట్టర్ టూ సార్ సాల్టీ హాట్ పంచెంట్ డ్రై అండ్ బర్నింగ్ ఆర్ ద డియర్ టు దోస్ ఇన్ ద మోడ్ ఆఫ్ ప్యాషన్. సచ్ ఫుడ్స్ కాస్ డిస్ట్రెస్ మిసరీ అండ్ డిసీజ్. టెక్స్ట్ 10. యాతాయామం గతరసం పూతి పర్యూషితం చయత్ ఉచ్ఛిష్టం అపి చామేద్యం భోజనం తామస ప్రియం. ఫుడ్ ప్రిపేర్డ్ మోర్ దాన్ 3 hours బిఫోర్ బీయింగ్ ఈటన్, ఫుడ్ దట్ ఈస్ టేస్ట్లెస్ డీకంపోస్డ్ అండ్ పుట్రిడ్ అండ్ ఫుడ్ కన్సిస్టింగ్ ఆఫ్ రామినెంట్స్ అండ్ అన్టచబుల్ థింగ్స్ ఈస్ డియర్ టు దోస్ ఇన్ ద మోడ్ ఆఫ్ డార్క్నెస్. టెక్స్ట్ 11. అఫలాకాంక్షిభిర్యజ్ఞో విదిదిష్టో యయిజ్యతే యష్టవ్యం ఏవేతి మనః సమాధాయాస సాత్వికా. Of sacrifices, the sacrifice performed according to the directions of scriptures as a matter of duty by those who desire no reward is of the nature of goodness. Text 12. Abhisandayatu phalam dambartam api chayvayat ijate bharata shrestha tamagyam viddhi rajasam. But the sacrifice performed for some material benefit or for the sake of pride, O chief of the Bharatas, you should know to be in the mode of passion. Text 13. Vidihinam asrashthannam mantrahinam adakshinam shraddha virahitam yajnam tamasam parichakshate. Any sacrifice performed without regard for the directions of scriptures, without distribution of prasadam, spiritual food, without chanting of Vedic hymns and remunerations to the priests and without faith is considered to be in the mode of ignorance. Text 14. Deva dvija guru pragya pujanam shaucha marjavam brahmacharyam haimsa cha shariram tapa uchyate. Austerity of the body consists in worship of the Supreme Lord, the Brahmanas, the spiritual master, the superiors like the father and mother, and in cleanliness, simplicity, celibacy and non-violence. Now, austerity of speech, abhi ye important hai. 15 and 16, we'll chant. Anudvega karam vakyam satyam priyahitam chayat svadhyaya vyasanam chaiva vanmayam tapa uchyate. Austerity of speech consists in speaking words that are truthful, pleasing, beneficial and not agitating to others, and also in regularly reciting Vedic literature. Text 16. Mana prasada saumyatvam maunam atma vinigraha bhavasam shuddhiritetat tapo manasam uchyate. And satisfaction, simplicity, gravity, self-control and purification of one's existence are the austerities of the mind.
And last verse for today, 17. Shraddhaya paraya taptam tapastatri vidham nare afalakankshibir yukte satvikam parichakshate. This threefold austerity performed with the transcendental faith by men not expecting many material benefits but engaged only for the sake of Supreme is called austerity in goodness. So austerity, food, charity, ये सब के बारे में भगवद गीता के 17 चैप्टर में बताया गया है. ये हमने कौन से चैप्टर में पहले पढ़ा था, तीन गुणों के बारे में, तमस, रजस और सत्व के बारे में, किसी को याद है? विच चैप्टर है, कौन सा चैप्टर है वो? 14 चैप्टर में पढ़ा था, याद है? तो अभी 17 चैप्टर में वापस इसको डिटेल में भगवान बता रहे हैं. पर क्योंकि हम रामायण पढ़ रहे हैं और रामायण का सीरीज चल रहा है, तो हमें रामायण से भी इसके तीन उदाहरण मिलते हैं, सत्व, रजस और तमस के लिए. सत्व गुण में कहा गया है विभीषण, क्लैरिटी, अनुद्वेग करम वाक्यम, जो आज हमने श्लोक पढ़ा, सत्यम प्रियम हितम चयत. तो ये सब के, ये सबको संबोधित करते, ये सबको रिप्रेजेंट करते हैं कौन? विभीषण. तो उन्हें सत्व गुण में बताया गया है. और रजोगुण में रावण, क्योंकि रजोगुण का लक्षण है पैशन, एम्बिशन, डिजायर. तो रावण को रजोगुण का मूर्तिमान रूप बताया गया है और विभीषण को सत्वगुण का. और तमोगुण में कौन है? कुंभकर्ण. 6 महीना सोते रहते थे वो, एंड ही यूज टू ड्रिंक. अब युद्धकांड जब हम पढ़ेंगे ना, अभी दशहरा के समय हम युद्धकांड के ऊपर क्लास करेंगे. इतना ड्रामेटिक और रोमांचक है जो राम और रावण के आर्मीज के बीच में जो 4-5 दिन का जो युद्ध हुआ, घमासान युद्ध हुआ, तो उसका जो डिटेल्स है वाल्मीकि रामायण में, वो पढ़ के आपको समझेगा कैसे कुंभकर्ण तमोगुण के मूर्तिमान रूप. वो कैसे जब वो सोते थे, जब उनको जगाया गया युद्ध के लिए, तो उसका जो डिस्क्रिप्शन है वो बहुत हिलेरियस है. तो जैसे उठते ही साथ उन्होंने क्या पिया, ये जो सामने मालूम है एक बिल्डिंग बन रहा है, आपने देखा है वो बड़ा सा 70 फ्लोर्स का, तो उसका जो हाइट दिया है मैंने कैलकुलेट किया बैठ के गोविंदपुर के साथ हम लोग ने बैठ के, दैट कम्स टू अराउंड, हाउ मच इज द हाइट ऑफ दिस बिल्डिंग? मे बी 100 मीटर, नो 80 to 100 meters होगा, 70 meters तो होगा, 70 मीटर्स का. तो वो कैलकुलेशन आता है 80 मीटर्स तक का आता है. तो बैरल्स, ऐसा 100 बैरल्स में वाइन, शराब भरा हुआ था, उठते ही साथ उसको पी लिया पहले कुंभकर्ण. तो पूरा तमोगुण का परफेक्ट एग्जाम्पल. तो ये तीन गुणों के तीन एग्जाम्पल रामायण में भी हमारे पास हैं, रावण, विभीषण और कुंभकर्ण. और कल हमने डिस्कस किया रावण के चरित्र के बारे में, और हमारा मेन थीम क्या था कल, कि हमारे हृदय में रावण अयोध्या है कि लंका है? लंका है, रावण है वही, मतलब लंका है, राइट? आजकल लोगों को अच्छा भी नहीं लगता, अगर हम, क्या हुआ हमारे गौर गोपाल प्रभु और मैं, हम लंदन गए थे तो वहाँ पर रामायण की कथा की हम दोनों ने, तो जब रावण का डिस्क्रिप्शन आया तो उन्होंने कहा रावण का जो लंका है उसको श्रीलंका कहा उन्होंने, तो श्रीलंका में ऐसा हुआ, फिर कैसे हनुमान जी वहाँ गए. तो क्लास के बाद कुछ लोगों ने बहुत आपत्ति उठाई, क्योंकि लंदन तो कॉस्मोपॉलिटन सिटी है ना, तो सब डिवोटीज, तो श्रीलंका के डिवोटीज थे वहाँ पर, उन्होंने कहा आपने श्रीलंका क्यों कहा, रावण की लंका कहो, श्रीलंका नहीं. तो इसलिए श्रीलंका में आज भी रावण के नाम पे बहुत सारे होटल हैं वहाँ पर, तो इसलिए मैंने, हमने रावण को इतना भी गाली नहीं दिया श्रीलंका में, पर यहाँ पे हमने सोचा रावण के ऊपर ही रामकथा करेंगे, क्योंकि रावण सबके मन में है और राम अभी तक वन में है, राम नहीं है हमारे दिल में, रावण है. और कल हमने डिटेल में डिस्कस किया कैसे लस्ट ब्लाइंड करता है. तो रावण की जो बहन शूर्पणखा, वो भी कामुक्ति, अत्यंत कामवासना से पीड़ित. तो ये दोनों का उदाहरण हमने डिटेल में विस्तारित रूप से डिस्कस किया. तो आज क्या करेंगे, हम थोड़ा इसको और कथा को आगे बढ़ाएंगे, कैसे शूर्पणखा को भी बाद में साक्षात्कार हुआ, कैसे उसके उसके एजेंडा, उसके मैनिपुलेशन की वजह से क्या हुआ, संपूर्ण जो राक्षस का जो वंश है उनका पूरा डिस्ट्रॉय हो गया. और ये हम देखते हैं कि व्हेन वी मैनिपुलेट अदर्स, जब हम किसी का शोषण करते हैं, किसी को मैनिपुलेट करते हैं, तो हम स्ट्रांग नहीं होते हैं. हमको लगता है कि मैं स्ट्रांग बनने के लिए उसको मैनिपुलेट करूँगा,
एक्चुअली वी बिकम वीक ओनली व्हेन वी जब हम अपने कमजोरियों पर विजय प्राप्त करते हैं तभी हम स्ट्रांग बनते हैं. तो शूर्पणखा ने गलती किया कि उसको लगा कि अगर मैं मेरे भाई को एक्सप्लॉइट करूंगी तो मैं आई विल बिकम स्ट्रांग, बट शी एक्चुअली बिकेम वीकर. बट अगर हम अपने अंदरूनी जो हमारी कमजोरियां हैं उसके ऊपर हम विजय प्राप्त करेंगे तो विल एक्चुअली बिकम स्ट्रांग. और जब हम दूसरों की जो कमजोरियां जब हमें मालूम पड़ती हैं, जैसे शूर्पणखा को पता था कि मेरा भाई जो है एकदम लस्टी है, तो उसने परफेक्टली उसको एक्सप्लॉइट किया. तो जब हम क्या करते हैं, जब हमें किसी दूसरे का वीकनेस मालूम पड़ता है उसका शोषण करने के बजाय अगर हम उन लोगों को हेल्प करेंगे उससे विजय प्राप्त करने का उसके ऊपर, या वी हेल्प पीपल ओवरकम देयर वीकनेसेस, देन वी एक्चुअली गेट ब्लेसिंग्स. और अगर हम उनको एक्सप्लॉइट करेंगे उस वीकनेस को तो उनके साथ हम भी डूब जाएंगे. ये हमें पता ही नहीं, हमें लगता है कि इस मटेरियल वर्ल्ड में दूसरों को गिराने से हम ऊपर जा सकते हैं, पर दूसरों को गिराएंगे तो हम भी उनके साथ नीचे जाएंगे. जो द मैनिपुलेटर्स दे ऑल्सो एंड अप लूजिंग, एंड एक्चुअली क्या होता है, दे फर्स्ट दे लूज ट्रस्ट ऑफ पीपल, एंड वेन दे लूज ट्रस्ट, जब उनके ऊपर लोगों का विश्वास चला जाता है क्योंकि वो मैनिपुलेट करते हैं, तो बाद में उनके अंदर एक लोनलीनेस आता है, एक अकेलापन का महसूस होता है उनको, और वो बहुत डेंजरस है. क्योंकि काल तो वैसे भी हमारा शोषण कर ही रहा है, काल तो भगवान का जो काल शक्ति है वो हमें मैनिपुलेट कर ही रहा है. एंड जस्ट लाइक विंड, काल या मानो पी भलिनो वायु रिव घनावली, भागवतम में कहा गया है कि जैसे काल, जैसे बादल आकर, सॉरी हवा, विंड आकर बादलों को उठा के फेंक देता है, उसी प्रकार काल आकर हमारी सारी जो योजनाएं उसको उड़ा देती है. सो देयरफॉर लेट अस फोकस ऑन कनेक्टिंग टू कृष्णा. भगवान राम के साथ हमारे रिश्ते को हमें और मजबूत बनाना चाहिए, न कि दूसरों का शोषण करना जैसे शूर्पणखा ने किया. नहीं तो हमारा जो लस्ट है वो हमें भी डिस्ट्रॉय करेगा और दूसरों को भी डिस्ट्रॉय करेगा. तो आज कल हमने लस्ट के ऊपर डिस्कस किया, आज हम और डिटेल में करेंगे बाकी जो ग्रीड और एंगर है. पर उसके पहले रामायण की जो महिमा है उसके ऊपर आज हम वापस डिस्कस करेंगे. कल हमने एक मुंडेन श्लोक लिया, रावण सबके मन में है, राम अभी तक वन में है. आज वाल्मीकि रामायण से एक श्लोक लेंगे, वो भी हम आपसे याद आपको याद कराएंगे. कल का श्लोक इजी था याद करना, आज का भी इजी है, आप मेरे पीछे पीछे दोहराइए. उसका मीनिंग, उसका अर्थ इतना सरल है आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा. और मैं आपको पूछूंगा कल, टुमारो कल आएंगे ना आप क्लास में, कल लास्ट सेशन, तो कल आपको मैं टेस्ट पूछूंगा, ये किसको याद है पूछेंगे कल. तो मेरे पीछे दोहराइए, नास्ति गंगा समम तीर्थम, अर्थात गंगा के समान कोई तीर्थ स्थान नहीं है. नास्ति गंगा समम तीर्थम, नास्ति माता समम गुरुम, नास्ति माता समम गुरुम, नास्ति विष्णु समम देवो, नास्ति विष्णु समम देवो, नास्ति रामायण समम परम, नास्ति रामायण समम परम. अर्थ समझ गया, क्या अर्थ है इस श्लोक का, कौन बताएगा? सिंपल है, कौन बताएगा? यस रिया माता जी, आपने हाथ उठाया, बताइए. ट्रांसलेशन, गंगा मदर, सुप्रीम गॉड, बेस्ट स्क्रिप्चर, सिंपल. ओके वंस मोर, नास्ति गंगा समम तीर्थम, नास्ति माता समम गुरुम, नास्ति विष्णु समम देवो, नास्ति रामायण समम परम. सो गंगा के समान कोई तीर्थ स्थान नहीं, माँ सबसे पहला, हमारा सबसे पहला गुरु इज अवर मदर, और भगवान विष्णु सभी देवों में श्रेष्ठ,
और रामायण समम परम, सारे ग्रंथों में रामायण का एक विशेष स्थान है। तो इस तरह से रामायण की स्तुति हम कर रहे हैं, और मैं चाहता हूँ कि कल आप इस श्लोक को याद करके आएँ, बहुत सरल है। तो रामायण में ये बहुत इम्पॉर्टेंट जो कल हमने डिस्कस किया, कैसे रावण ने अपने लाइफ में क्या आकर्षित किया, हर कदम पर अभिशाप, कर्सस, केवल शाप मिले रावण को। और ये जो लस्ट है सबको डिस्ट्रॉय करता है। जैसे आपको पता होगा कुछ साल पहले हमारे पड़ोसी देश में लस्ट का एक बहुत खतरनाक उदाहरण आया था, नेपाल के राजकुमार दीपेंद्र, उनको प्यार हुआ भारत के ग्वालियर के राजघराने की एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही अच्छी लड़की देवयानी, उससे उनको प्यार हुआ। पर क्या था प्रॉब्लम, वही जो सदियों से आ रहा है, पेरेंट्स डोंट एग्री, और उनका स्टोरी कुछ कयामत से कयामत तक पिक्चर जैसा स्टोरी था। वो माता पिता को वो राज़ी नहीं थे, क्योंकि उनको उनका बहुत सालों से दुश्मनी था। तो ये राजकुमार दीपेंद्र इतने अमीर, और वो जो लड़की भी थी देवयानी वो भी बहुत अमीर घराने की, पर क्या उनका थोड़ा कुछ तो फैमिली फ्यूड था। तो दीपेंद्र ने क्या किया, उनके माता पिता ने, उनके पिताजी जो थे नेपाल के राजा थे, राजा बीरेंद्र, और उनकी माँ महारानी ऐश्वर्या। तो ये दीपेंद्र इतना गुस्सा हो गया, काम वासना उसका पूरा नहीं हुआ, तो उसने क्या किया पता है आपको, वो बंदूक लेकर पार्टी में आ गया। और जब पार्टी चल रहा था, सारे परिवार के सदस्य थे रॉयल परिवार के, सबको बंदूक से गोली से उड़ा दिया, सबको मार डाला। और इतना बड़ा वो न्यूज़ था कि नेपाल सरकार ने उसके बाद वो पूरा बंदी कर दिया, वो दैट वाज द लास्ट किंग, 350 साल से वो राजाओं का परंपरा चल रहा है नेपाल में, उसको रद्द कर दिया और उस राजमहल को म्यूजियम बना दिया, खत्म हो गया वो पूरा फैमिली लाइनेज, दैट थिंग वॉज स्टॉप्ड। फॉर दैट्स हाउ डेडली लस्ट इज, एंड रावण इज एग्जाम्पलीफाइंग दैट लस्ट। और ये प्यार नहीं है, हमें लगता है अगर प्यार होता तो हानि नहीं पहुंचाता किसी को, प्यार में देर वुड बी ग्रूसम वायलेंस लाइक दिस। जैसे रावण ने, जब अशोक वाटिका में हनुमान ने देखा कि रावण माँ सीता को मिलने आया, और सबसे पहला उसने क्या कहा पता है रावण ने सीता को, माई डियर सीता लुक एट मी, मुझे देखो, आपका योग्य पति केवल मैं हूं, आई कैन लिफ्ट द अर्थ, आई कैन ड्रिंक द ओशंस, आई कैन स्वैलो फायर एंड आई कैन डिस्ट्रॉय डेथ, आई एम द ग्रेटेस्ट। और फिर उसने सीता को कहा कि आई हैव कम हियर टू सर्व यू, ये उसका स्टेटमेंट था, आई हैव कम हियर टू, मैं आपकी सेवा करने आया हूं और ये मेरा प्यार है। और जब माता सीता ने उन्हें फिर डांटा रावण को, एंड मदर सीता ने क्या कहा रावण को कि अभी बहुत शीघ्र लंका में विधवाओं के रोने का आवाज आएगा, पूरा लंका नष्ट हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा, मेरे प्रभु राम और उनके भाई लक्ष्मण आएंगे और इस पूरी लंका को डिस्ट्रॉय कर देंगे। तो जिस तरह से जब उनका कन्वर्जेशन चल रहा था, तो रावण इतना क्रोधित हो गया, तो उसने सीता को धमकी दी, बोला अगर तुम मेरे प्यार को स्वीकार नहीं करोगी तो अभी 2 महीने बाकी है, अगर तुम स्वीकार नहीं करोगी तो मैं तुम्हें ब्रेकफास्ट में खा लूंगा, आई विल टेल, मैं अपने कुक्स को बोलूंगा तुम्हारा कुकिंग करने को। और क्या है, सीता वॉज नॉट वेरी बिग लाइक राक्षस और कुंभकर्ण, सो यू कुडंट टेक हर फॉर लंच, यू वॉन्ट टू टेक हर फॉर ब्रेकफास्ट, सो आई सेड आई विल टेक यू, आई विल ईट यू फॉर ब्रेकफास्ट। देखिए ये उनका इतना प्यार था सीता से कि यू विल ईट हर फॉर ब्रेकफास्ट, सुबह के नाश्ते में माँ सीता को खाने वाले, सोचिए ये प्यार था। तो जैसे ये बॉम्बे में हुआ था ना कुछ साल पहले, वो एक लड़के को प्यार हो गया लड़की से, लड़की ने ना कहा तो उसने क्या किया, एसिड डाल दिया उसके मुंह पे। तो वो प्यार होता था एसिड थोड़ी फेंकता था। तो ये लस्ट है, ये प्यार नहीं, लव मीन्स सर्विस। तो देयरफॉर रावण इज टीचिंग अस दैट लस्ट इज एक्सट्रीमली डेंजरस, एंड लस्ट हमेशा दोस्त बनकर आता है। जैसे रावण वो साधु का कपड़ा पहन के आया,
साधु का कपड़ा पहनने से लोगों का विश्वास आता है। इसलिए आध्यात्मिक संस्थाओं में जब गड़बड़ होता है, जैसे राजनीतिक नेता जब पॉलिटिक्स करते हैं, शोषण करते हैं, तो लोगों को दुख पहुंचता है, पर जब आध्यात्मिक संस्था में कोई करता है तो और दुख पहुंचता है, क्योंकि यू आर सपोज टू बी ट्रस्टेड, पीपल ट्रस्ट यू, एंड देन व्हेन यू ब्रेक देयर ट्रस्ट इट इज इट क्रिएट्स अ डिजास्टर। सो देयरफॉर वी हैव टू बी केयरफुल, दैट्स व्हाई इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जिस तरह से रामायण में बताया गया, रावण जिस वेश में आया, जिस तरह से उसने चीटिंग किया और जिस तरह से माँ सीता के साथ उसने अन्याय किया, और ये जो लस्ट है इसे हमें ध्यायतो विषयान पुंसक का जो स्तर है, जो कलम ने डिस्कस किया, उसी स्तर में काम वासना को निकालना चाहिए। याद है ध्यायतो विषयान, कलम ने श्लोक का डिस्कस किया भगवद गीता से, सबको याद है कि काम वासना अटैक कब करता है, पहले ध्यान कॉन्टेम्पलेशन के स्तर पर। अगर उस समय हमने लस्ट को कॉन्कर कर लिया तो फिर आगे प्रॉब्लम नहीं होगा। अदरवाइज भागवतम में कहा गया है, जैसे एक सुंदर सरोवर है और सरोवर में बहुत शीतल पानी है, पर अगर सरोवर के तट पे बैम्बू के पेड़ हैं, बैम्बू टॉल, व्हाट यू कॉल इन हिंदी, आई डोंट नो, बांस, बांस के जो पेड़ रहते हैं, फॉर दैट बैम्बू वो क्या करता है, वो सरोवर के पानी को पूरा सक कर लेता है। तो भागवतम में ये उदाहरण दिया गया है कि ये जो लेक है, लेक, द वाटर ऑफ दैट लेक इज, लेक इज कंपेयर टू द हार्ट, हमारा जो हृदय है उस सरोवर के साथ उसका तुलना किया गया है। जिस तरह से सरोवर में शीतल पानी होता है, हमारे हृदय में भगवान के प्रति भक्ति है, जिसे पानी के साथ तुलना किया गया है। पर अगर हमारे हृदय में काम वासना की इच्छाएं बहुत प्रबल हैं तो वो बांस के पेड़ के साथ उसकी तुलना की गई। जिस तरह से बांस के पेड़, बैम्बू शाफ्ट्स, दे सक अवे द वाटर फ्रॉम द लेक, उसी प्रकार हमारे जो काम के जो इच्छाएं, काम वासनाएं हैं, वो हमारे भक्ति को हृदय से पूरा निकाल लेती हैं। इसलिए बड़े सावधानी से हमारे वरिष्ठ भक्तों के संग में, मार्गदर्शन में हमें भक्ति करना चाहिए, और हमारे अनर्थों पर हमेशा सतर्क रहना चाहिए अनर्थों के बारे में। और पर हमारा प्रॉब्लम क्या है, ये जो आवरणात्मिका शक्ति है भगवान की माया शक्ति में, जो दो दो प्रकार की शक्तियाँ हैं, प्रक्षेपात्मिका और आवरणात्मिका, जो आवरण कर देता है हमारी बुद्धि को, ढक देता है, उसके कारण हम समझ नहीं पाते कि काम वासना डेंजरस है। जैसे कल मैंने मेरे एक दोस्त का स्टोरी बताया, मयंक शाह, याद है मयंक शाह, जो एक फेसबुक में एक उसने लड़की का पूरा प्रोफाइल बना के, तो उसके उसके दोस्त एक दो उस एक तो उसका पड़ोसी वो गुंटूर चला गया उसको मिलने के लिए। सोचिए, वो हैदराबाद, उसने आंध्र प्रदेश का एड्रेस दिया था, वो लंदन से, सोचिए लंदन से फ्लाइट लेके उधर गया, कितना पैसा खर्च किया होगा, उधर फ्रस्ट्रेट हो गया, उसको मिला ही नहीं, मिली ही नहीं वो, हाँ, और ये लंदन में बैठ के मजा ले रहा था। उसने बदला लिया, बोला प्रभु जी उसने मेरे साथ वो किया था तो मैंने उसको पूरा घुमाया, तो ये उसको मजा आया उसने। तो सोचिए, एक फेक प्रोफाइल के लिए इतना लस्टी, ही वेंट टू फ्रॉम लंदन, ही वेंट टू गुंटूर एंड ही केम बैक डिसअपॉइंटेड। सो दैट इज हाउ पावरफुल लस्ट इज। और जिस तरह से जो दीमक होता है, टर्माइट्स देखा है, वो क्या बाहर से एक्सटर्नली इट विल बी वेरी ब्यूटिफुल, बट अंदर से वो टर्माइट्स पूरा खा लेता है, एंड वन डे द होल थिंग क्रैक्स, इट हैपन्स। So lust is like those termites, it's breaking us from within, and if we are not alert it will destroy us. So therefore we have to take shelter of Krishna, we have no other choice. Aur aap kahoge par kaam vasna par vijay prapt karna matlab sangharsh, difficulty, challenge, bhakti bhi to humne suna tha, bhakti matlab chant Hare Krishna and be happy. Starting mein jab hum iskon mein aaye to yehi sun rahe the, prasad khao, मजा करो, हरे कृष्णा बोलो। धीरे धीरे आप हमको बता रहे हैं ये सब संघर्ष करना है, विजय प्राप्त करना है, ये तो पूरा टेंशन वाला बात है। तो स्टार्टिंग में हमने थोड़ा ऐसा एक फ्री सैंपल दिया, एडवर्टाइजमेंट किया, बट एक्चुअली इट्स एक्सपेंसिव टू गेट कृष्णा। अभी IIM अहमदाबाद में आपको एडमिशन चाहिए, IIT में एडमिशन चाहिए, तो लाखों IAS, कितने लोग, कितना परिश्रम, कितना पढ़ाई करना पड़ता है। और आध्यात्मिक जीवन में आए, हमको लगता है बस हलवा पूरी खा के निकल जाएंगे, बैक टू गॉडेड चले जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। वी हैव टू वर्क हार्ड,
Bhakti, bhakti mein we have to work hard. It's not simply, you know, enjoyment. एक बार ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रभुपाद का आप देखोगे ना अक्सर पास्ट टाइम में प्रभुपाद बोलते हैं, सो व्हाट इज द डिफिकल्टी, डिफिकल्टी क्या है, भक्ति करो, हरे कृष्णा चैंट करो, खुश रहो, ऐसा प्रभुपाद जनरली बोलते हैं. पर 1977 में बॉम्बे में पंडाल प्रोग्राम था, प्रभुपाद ऐसे ऊपर बैठ के क्लास दे रहे थे, हजारों लोग बैठे थे, तो एक महिला उठ गई, उसने प्रश्न पूछा, स्वामी जी आध्यात्मिक जीवन में बहुत स्ट्रगल है, बहुत संघर्ष है, बहुत डिफिकल्टी है. तो भक्तों को लगा प्रभुपाद वही जो सामान्य तौर पे जो उत्तर देते हैं वही उत्तर देंगे, कुछ डिफिकल्टी नहीं है, चैंट हरे कृष्णा एंड बी हैप्पी, ऐसा प्रभुपाद बोलेंगे, ऐसा लोगों ने सोचा, भक्तों ने. पर प्रभुपाद ने अलग ही उत्तर दिया. पता है आपको प्रभुपाद ने क्या कहा, जब वो महिला ने क्या पूछा कि आध्यात्मिक जीवन में बहुत संघर्ष है, बहुत समस्याएं हैं, चैलेंजेस है, तो प्रभुपाद ने कहा, सो वॉट, लाइफ इज फुल ऑफ डिफिकल्टी, Why not take some difficulty for Krishna? प्रभुपाद ने अलग ही उत्तर दिया, जीवन में वैसे भी समस्याएं हैं, वैसे भी संघर्ष हैं, सो कृष्ण के लिए भी थोड़ा हमें संघर्ष लेना चाहिए. और अगर हम प्रामाणिकता से भक्ति करेंगे तो कृष्णा विल प्रोटेक्ट अस. और हमारे तरह से हम क्या कर सकते हैं, विज्ञापनों से या जो ट्रिगर्स है, रामायण में कौन है वो ट्रिगर, लस्ट के लिए ट्रिगर कौन था रामायण में, शूर्पण. कल हमने शूर्पण का के बारे में डिटेल में डिस्कस किया ना, रावण वॉज ऑलरेडी लस्टी, बट शूर्पण का ने क्या किया, रावण को पूरा ट्रिगर किया, एजिटेट किया. सो देयरफॉर एडवर्टाइजमेंट्स बी केयरफुल. एक जमाना था जब एडवर्टाइजमेंट्स होता ही नहीं था, क्योंकि जरूरत ही नहीं पड़ता था. ये सब 18th सेंचुरी में लास्ट में शुरू सब हुआ. हम लोग गाँव में बड़े हुए, मुझे याद है गांव में कोई आइसक्रीम वाला आता था, कोई कुछ आता था, तो वो जोर से घंटी बजाता था और चिल्लाता था, वो उसका एडवर्टाइजमेंट था. बिफोर इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के पहले कोई एडवर्टाइजमेंट था ही नहीं. पर एडवर्टाइजमेंट वो शूर्पण का कैसे उसका जन्म हुआ, क्योंकि प्रोडक्शन स्टार्टेड बिकमिंग मोर देन द कंजम्पशन. तभी उसको ख़त्म करना है ना, इतना प्रोडक्शन हो रहा है, तो फिर एडवर्टाइजमेंट को क्रिएट किया गया. और एडवर्टाइजमेंट भी कैसा था पहले, एडवर्टाइजमेंट जो था दैट वॉज बेस्ड ऑन द मेरिट ऑफ द प्रोडक्ट. पहले वो जो प्रोडक्ट में क्या गुण है उसके आधार पर एडवर्टाइजमेंट होता था. अभी एडवर्टाइजमेंट का फोकस क्या है, आप ध्यान से देखो, उसका फोकस है टू हाउ यू फील, आपकी फीलिंग्स को वो टच करता है. वो प्रोडक्ट के बारे में कुछ ज़्यादा बताएगा नहीं. जैसे एक टूथपेस्ट भी रहेगा तो कोई सुंदर स्त्री को वो आगे प्रदर्शित करेंगे एंड दे विल, तो उसका कनेक्शन क्या पता नहीं, हर चीज के लिए दे विल हैव अ ब्यूटिफुल वुमेन शोइंग हर बॉडीली फीचर्स. व्हाट इज द लॉजिक, कुछ लॉजिक नहीं है उसमें, बिकॉज द फोकस इज नॉट ऑन द प्रोडक्ट, मेरिट ऑफ द प्रोडक्ट, द फोकस इज चेंज टू हाउ दैट प्रोडक्ट विल मेक यू फील. वो प्रोडक्ट लेने से आपको क्या फीलिंग आएगा उसके ऊपर ज्यादा फोकस है. तो आपको अच्छा लगने लगा, आप बोलोगे अच्छा तो मैं भी ये टूथपेस्ट कर दूंगा तो मुझे भी लड़की मिलेगी, मतलब आई विल फील गुड, आई विल फील गुड दैट वे, फॉर दैट इज द फोकस. ये एक्चुअली क्या हुआ था, ये बहुत इंटरेस्टिंग है. मेरे अच्छे मित्र हैं चैतन्य चरण प्रभु, उन्होंने अच्छा पुस्तक लिखा रामायण के ऊपर, विजडम फ्रॉम रामायण. मेरे बहुत अच्छे मित्र हैं, मैं उनके साथ अक्सर बात करता हूँ फोन पे, और वो अभी साल में 9-10 महीना तो बाहर ही रहते हैं, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया घूमते रहते हैं, और बहुत इंटेलिजेंट है. बहुत कम उम्र में उनको इस्कॉन ने, जीबीसी गवर्निंग बॉडी कमीशन ने उनको एडवाइजरी काउंसिल में लिया है. बहुत इंटेलिजेंट, उनका एक वेबसाइट है thespiritualscientist.com. मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ आप ये वेबसाइट में जाइए. रामायण का ऐसा कोई भी मुद्दा नहीं है, महाभारत, रामायण, भागवतम, जिसके ऊपर उन्होंने टीका टिप्पणी न लिखा हो. हर विषय में वो एक्सपर्ट हैं, साइंटिफिकली आपके साथ वो प्रूव कर सकते हैं कैसे भगवान, वो साइंटिस्ट हैं खुद. हर आपको कोई भी थियोरी, साइंटिफिक थियोरी आप उनके साथ डिस्कस कर सकते हो, न्यूक्लियर फिजिक्स से लेके यू नो एनी सब्जेक्ट. और शास्त्र का भी बहुत गहन उन्होंने पढ़ाई किया है, बहुत डीप पढ़ाई किया. तो उनके साथ मैं बात कर रहा था, तो उन्होंने एक बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग चीज़ बताया कि जो उनका फोटो भी डाल दिया, वाह हाँ, ये बुक है उनका, बहुत अच्छा, विजडम फ्रॉम रन द रामायण. थैंक यू मोहित प्रभु, सो बहुत अच्छे डिवोटी है. तो उन्होंने मुझे एक अच्छा इंटरेस्टिंग चीज़ बताया कि एडवर्टाइजमेंट, मैंने उनको बता रहा था कि एडवर्टाइजमेंट तो शूर्पण का है, ऐसा हम लोग एक बार डिस्कस कर रहे थे फोन पे. तो उन्होंने कहा
कि ये जो शूर्पण का है, मॉडर्न शूर्पण का एडवर्टाइजमेंट, शी बिकेम एक्टिव आफ्टर सिगमंड फ्रॉयड. सिगमंड फ्रॉयड नाम के एक साइकेट्रिस्ट आए थे, तो वो ये वियना स्कूल के तीन लोग हैं, बहुत फेमस हैं, फ्रॉयड, उसके बाद एडलर, एंड एडलर के बाद विक्टर फ्रैंकल. कभी हम डिटेल में डिस्कस, उनके बारे में मैंने पहले ही बताया तीनों के बारे में. तो फ्रॉयड ने क्या कहा, फ्रॉयड ने कहा कि लोग जो है लॉजिकली एक्टिंग करते हैं, मतलब तर्क वितर्क करके लॉजिक यूज करते हैं, रैशनल, पर वो जो रैशनैलिटी है उनका, जो उनका लॉजिक है, वो तब तक चलता है जब तक उनकी भावनाएं, इमोशंस कंट्रोल में. तो उन्होंने एक एग्जांपल दिया फ्रॉयड ने कि ओशन है, बहुत बड़ा विशाल सागर है, उसमें एक छोटा सा नाव है. तो अगर सागर शांत है तो नाव भी आराम से चलता है. अगर सागर में उथल पथल हो गया और बड़ा सा तूफान आ गया तो नाव जो है उठ के उसको फेंक देगा वो. तो उसी प्रकार हमारी जो, हमारा जो लॉजिकल थिंकिंग है वो बोट के जैसा है, छोटा सा बोट है. जब तक इमोशंस स्टेबल हैं तब तक लॉजिक चलता रहता है. एक बार इमोशंस ऐसा टर्मोइल में आ गया तो हमारा पूरा लॉजिक उड़ जाएगा. इसीलिए वो फ्रॉयड का कहने का मतलब ये था कि बी केयरफुल, अंडरस्टैंड दैट योर इमोशंस आर वेरी वायलेंट, सो बी केयरफुल. एक एंगल से उन्होंने समझाया, पर एडवर्टाइजर लोगों ने देखा, जब सुना ये थियोरी उनको अच्छा लगा, उन्होंने कहा अच्छा तो इमोशंस मेन है. तो उन्होंने पूरा अपना चेंज कर दिया, फ्रॉम हाउ गुड द प्रोडक्ट इज दे चेंज द स्ट्रेटजी टू हाउ गुड द प्रोडक्ट विल मेक यू फील, बिकॉज फीलिंग्स आर मोर इम्पॉर्टेंट. उसका फेमस एग्जाम्पल था 1920s, मैंने उसके ऊपर एक आर्टिकल लिखा है जो मेरा अभी नेक्स्ट बुक आ रहा है, माइंड योर माइंड. इसमें पूरा एक चैप्टर मैंने लिखा है इनके ऊपर, एडवर्ड बर्नेस करके. वो उन्होंने 1920s में एक बहुत बड़ा रिवोल्यूशन किया. देखिए इसका जो क्लासिक एग्जाम्पल शूर्पण का, हाउ शूर्पण का एक्ट, इसका क्लासिक एग्जाम्पल है एडवर्ड बर्नेस. वो एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री के थे, बहुत बड़े वो चैंपियन माने जाते हैं. तो उस समय स्त्रियों का अमेरिका में बहुत एक शोषण, एक रिवोल्यूशन, क्रांति आया था कि वुमेन्स राइट्स, वुमेन शुड हैव इक्वल राइट, वुमेन वर एक्सप्लॉयटेड. तो इसके लिए उन्होंने कैसे एक्सप्लॉयट किया, उस समय सिगरेट्स का जो मार्केट है वो थोड़ा स्टैग्नेट हो गया. तो डिस्कशन चल रहा था कि सिगरेट का जो मार्केट है वो तो अभी बढ़ नहीं रहा है, ग्रोथ नहीं हो रहा है. तो एडवर्ड बर्नेस ने कहा कि अरे सिगरेट का तो हमने 50% मार्केट टैप ही नहीं किया है. तो लोगों ने कहा 50% मार्केट लेडीज. तो बोले लेडीज वो कैसे करेंगे. डोंट वरी, उसने क्या स्ट्रैटेजी बनाया, सब बड़े बड़े जो प्रोमिनेंट वुमेन थे उस समय अमेरिका के सोसाइटी के, उनका जो नेशनल डे था उस दिन, सबके हाथ में सिगरेट दिया और उनका पूरा एक मोर्चा निकाला. और उसका स्लोगन क्या था, टॉर्चर्स ऑफ फ्रीडम. तो सबके हाथ में सिगरेट और स्लोगन क्या है, दिस इज अ टॉर्च ऑफ फ्रीडम. और उस समय वुमेन कनेक्टेड विद दैट फ्रीडम वेरी मच, वी वॉन्ट फ्रीडम. और फ्रीडम के लिए मशाल है, क्या मशाल है, सिगरेट. तो एक दो लोगों ने पूछा लॉजिक क्या है, वो फ्रीडम चाहिए ठीक है पर सिगरेट से फ्रीडम कहां आएगा. नहीं नहीं नहीं, फ्रीडम, दिस इज फ्रीडम, आवर फ्रीडम. बट लॉजिक कनेक्शन कुछ नहीं था. दैट्स हाउ दे टैप द मार्केट, इमोशन ना, इमोशन के बाद प्ले किया उन्होंने. और एडवर्ड बर्नेस की वाइफ खुद वो फिर एडिक्ट बन गई और ये फ्रस्ट्रेट हो गया, उसको छुड़ा ही नहीं पाया सिगरेट्स. बाद में उसको बहुत पछतावा हुआ, अलग स्टोरी है वो. सो आज जो है लस्ट इज नंबर वन प्रोडक्ट एवरीवेयर, लस्ट इज एनकरेज्ड. पहले क्या था, लोग बोल रहे थे मुझे अरे आपके शास्त्र में रोमांस इतना है, ये तो भगवान का रोमांस. अभी आप रामायण पढ़ोगे ना, अरण्यकांड में भगवान राम और सीता के जो प्रेम का जो आदान प्रदान है, तो किसने कहा था मुझे एक बार इतना रोमांटिक है उसमें, तो रोमांस भी, भगवान का रोमांस थोड़ी होना चाहिए. मैंने कहा रोमांस इज पार्ट ऑफ लाइफ एंड लॉर्ड हैज डिस्प्लेड परफेक्शन. पर प्रॉब्लम क्या है, रोमांटिक इज नॉट बैड, रोमांस इज पार्ट ऑफ लाइफ. एक कॉन्जुगल माधुर्य रस हर रस में होता है. सो हर यू नो इट्स पार्ट ऑफ लाइफ, सो यू शुड नॉट गेट टू बिविल्डर्ड बाय दैट. प्रॉब्लम क्या है, फ्रॉम रोमांटिक, रोमांटिक मीन्स देर इज अ प्रॉपर स्टोरी, देर इज अ प्रॉपर एवरीथिंग एंड रोमांस इज पार्ट ऑफ इट. बट फ्रॉम रोमांटिक वी मूव टू इरोटिक, वेर स्टोरी इज ब्रीफ, थोड़ा सा ऐसा सुपरफिशियल एक स्टोरी रहता है फॉर द नेम सेक.
But the actual focus is lust. So from romantic se hum erotic pe aaye, phir erotic se aaye pornographic ke upar. Pornography, there is no story only. From starting to end, only lust. So now, Ravan became a puppet. He got addicted. He was controlled by Shurpanka. And today's people are controlled by lust. So therefore, we should know that this male-female attraction and lust, which Ravan embodies, is extremely dangerous. Agar hum sattva gun mein sthit hain, goodness mein hain, so we can control our inner world and live in the outer world properly. Par agar hum rajogun ke prabhav mein hain, so then we act in the outer world before we control the inner world. Matlab hum jo sattogun mein rehta hai wo pehle sochta hai fir bolta hai ya karta hai, aur jo rajogun mein rehta hai wo pehle bolta hai karta hai fir sochta hai. Aur tamogun mein jo rehta hai, he has no control on the inner world or the external world. His mind is going everywhere. So therefore, we have to be careful about lust and not confuse that with romance or love, which is there needed in any relationship. Sometimes dampatya jeevan shuru karte hain, pati patni vivah hota hi hai, aur bhakti ke naam pe ek dusre ke baad prem ka aadan pradan hi nahi karte, aur wo ek bahut hi kritrim dhang se wo jee rahe hain, wo galat hai, aisa bhi nahi hona chahiye. So that it has to be healthy and balanced. अभी आप देखोगे कल हमने डिस्कस किया जटायु के मरने के बाद जब रावण माँ सीता को लेकर गए माँ सीता को लेकर गया रावण, तब राम लक्ष्मण को मिले, लक्ष्मण आए थे राम को ढूंढते हुए. तो जब राम ने पूछा लक्ष्मण को, राम अंडरस्टूड दैट सीता इज अलोन. फिर वो भाग कर आए अपने कुटीर में और उन्होंने देखा सीता कहीं पर भी नहीं है. वो जो अरण्यकांड में जो 3-4 चैप्टर्स है, केवल भगवान राम का जो लैमेंटेशन आप पढ़ोगे तो आपको आश्चर्य होगा कि कोई इतना प्रेम कर सकता है. ही वॉज सीइंग सीता एवरीवेयर. तो जैसे उन्होंने येलो फ्लावर्स को देखा, उनको लगा सीता वहाँ पर है. अभी कभी कभी लोग हमको, अभी ये अलग टॉपिक है अबाउट वाई राम सेंड सीता टू वाल्मीकि आश्रम, मालूम है, एक हमने लास्ट ईयर डिटेल में डिस्कस किया, आज नहीं करेंगे उसके ऊपर, पूरा हमारा 3 घंटे का सेमिनार है. पर उसमें जब भी हम डिस्कस करते हैं वाई रावण वाई राम बैनिश सीता, फर्स्ट 1 आवर वी प्रूव हाउ राम लव्ड सीता. पहले ये कंफर्म हो गया ना तो फिर बाकी का आर्ग्यूमेंट इजी होता है. बट सो राम एक्चुअली लव्ड सीता, एंड इफ यू सी द वे ही क्राइज एंड द वे ही लैमेंट्स, इट इज एन एस्टॉनिशिंग. वो फ्लावर्स को देख के उनको लगता है कि सीता वहां पर है, वो भाग कर जाते हैं, फिर रोते हैं, फिर भगवान राम एक सामान्य पुरुष की तरह हंसने लग जाते हैं. उनको लगता है कि सीता उनके साथ, शी इज प्लेइंग हाइड एंड सीक. सो ही स्टार्ट्स थिंकिंग ओ सीता इज समवेयर हियर, एंड देन ही स्टार्ट्स बिकॉज एंड देन ही स्टार्ट्स रिकॉलिंग देर आर वर्सेस विच डिस्क्राइब कैसे सीता रूठ जाती थी, फिर उनको मनाने के लिए राम कुछ करते थे, यू नो, यूज टू प्लीज हर, गेट सम फ्लावर्स, एंड देन शी वुड प्रिटेंड टू बी एंग्री, एक्चुअली शी वॉज नॉट एंग्री. तो वो सब डिटेल में है वो लविंग एक्सचेंजेस. तो राम उसको याद करके उनको लगता है कि अभी सीता ऐसा, शी इज बिहेविंग लाइक दिस. तो देन सीता डजंट कम, देन द रियलिटी सिंक्स इन. जब सच्चाई का उनको एहसास होता है तो भगवान राम उधर मूर्छित होकर गिर जाते हैं, फिर अपने प्राण को त्यागने का वो डिसीजन लेते हैं, फिर कैसे लक्ष्मण उन्हें संभालते हैं. लक्ष्मण बिकम्स हिज काउंसलर, लक्ष्मण गाइड्स हिम दैट डोंट वरी, वी विल फाइंड मदर सीता. तो ये जो है बहुत सुंदर डिस्क्रिप्शन. तो जब ये पढ़ता, अगर कोई रामायण में अगर उस समय एंट्री करेगा, इफ समबडी एंटर्स रामायण एट अरण्यकांड, तो वो बिल्डर हो जाएगा, अरे ये भगवान है, भगवान ऐसे रोते. तो उनको हम बताते हैं जनरली राम्स मैनेजमेंट स्किल्स, कैसे लीडरशिप, ही हैड लैक्स एंड लैक्स ऑफ वानरस. आप एक दो बंदर को भी संभाल के देखो. वृंदावन जाते हैं, एक्सपीरियंस है वृंदावन में, चश्मा भी नहीं संभाल पाते हम बंदरों से. कोई कहे राम को भगवान क्यों कहे, ये किसी कवि ने लिखा ऐसा. कोई कहे राम को भगवान क्यों कहे, सीता के खोने पर जो गिरे थे रोते हुए. अरे आप तो बंदर से कभी चश्मा भी नहीं छुड़वा सके, लेके बंदरों के साथ वो तो पत्नी को छुड़वा लिए.
है ना, तो ये है भगवान राम, नो प्रॉब्लम फॉर हिम. सो वी हैव टू अंडरस्टैंड बोथ एस्पेक्ट्स. ओनली क्राइंग फॉर हिज वाइफ इज नॉट द ओनली पार्ट ऑफ लॉर्ड राम. भगवान राम मल्टी डायमेंशनल पर्सनैलिटी. सो देयरफॉर इट्स वेरी इंपॉर्टेंट एटलीस्ट इन दिस कॉन्टेक्स्ट दैट वी शुड अंडरस्टैंड दैट आजकल जो है शूर्पणखा हैज कम इन द फॉर्म ऑफ एडवर्टाइजमेंट. और उसको ना साइकोलॉजिस्ट कॉल इट ट्रायंगुलैरिटी ऑफ डिजायर. डिजायर जो है लीनियर नहीं है. लीनियर मतलब अभी आपको कुछ इच्छा है, डिजायर है, आपके सामने आ गया और आपने उसको ले लिया, उसको लीनियरिटी बोलते हैं. ट्रायंगुलैरिटी ऑफ डिजायर्स मीन्स यू डोंट नीड इट, यू डोंट हैव अ डिजायर ऑल्सो, बट दैट डिजायर इज क्रिएटेड. जैसे आपको बहुत भूख लगी है और अच्छा प्रसाद का वितरण हो रहा है, तो आपका नीड भी है, डिजायर भी है और अवेलेबल भी है, तो आप उसको खरीद लेते हो, खा लेते हो. पर अगर आप प्रसाद ले रहे हो और उधर मैक्सिकन डिश रखा है, कुछ बेक्ड आइटम रखा है, आपको कुछ इंटरेस्ट ही नहीं है, आपने उसको इग्नोर किया, आप अपना राइस दाल सब्जी लेकर आ गए, फिर आपका जो दोस्त है वो क्या करता है, वो मैक्सिकन डिश लेकर आता है, आपके सामने खड़ा हो जाता है और वो खाता है और बोलता है अच्छा है बहुत. फिर आपके माइंड में तभी डाउट आता है, अरे ये अच्छा है, ये बोल रहा है. आपको इंटरेस्ट भी नहीं था उसमें, आपको उसकी इच्छा भी नहीं थी, पर इसने क्या किया, ट्रिगर कर दिया आपके अंदर. इसीलिए एडवर्टाइजमेंट में क्या करते हैं, अभी आपको आईफोन, लेटेस्ट आईफोन नहीं चाहिए, आपका अच्छा है नोकिया, फिर भी आपको अभी कैसे डिजायर क्रिएट करने का, तो दिखाएंगे दीपिका पाडुकोन और रणवीर सिंह उनके पास है, तो आप बोलोगे अरे इनके पास वो है तो ये मुझे भी चाहिए फिर. दिस इज हाउ द डिजायर्स आर क्रिएटेड. और ये साजिश जो उनका है हमें पकड़ना चाहिए. वी शुड अंडरस्टैंड पीपल स्पेंड मनी दैट दे डोंट हैव. वो लोन्स लेते हैं, क्या क्या नहीं करते हैं. लास्ट टाइम वर्ल्ड कप के टिकट के लिए एक आदमी ने अपना किडनी बेच दिया. मैडनेस. जो टेम्पररी जो चीजें हैं उसको लोग वेल्थ भूल गए. रिलेशनशिप्स, लैंड, ये सब जो है एक्चुअल वेल्थ है. अभी लोग क्या करते हैं, पीपल कंसिडर स्मार्ट गैजेट्स एज वेल्थ. जिसका क्वालिटी, जिसका वैल्यू काल के साथ घटता है उसके ऊपर हम इन्वेस्ट कर रहे हैं. जिसका वैल्यू काल के साथ बढ़ता है, जैसे सोना हो या लैंड हो या रिलेशनशिप्स हो, उसके ऊपर इन्वेस्ट नहीं करते. उल्टा उसको हम बेच देते हैं टू गेट टेम्पररी थिंग्स. तो ये है, इस तरह से एडवर्टाइजमेंट ने हमको उल्लू बना दिया, पूरा पागल कर दिया. सो देयरफॉर वो यू आर शूटिंग एरोस. सो लक्ष्मण क्या कर रहे थे, वो पूरे एरोस का वो प्रतिकार कर रहे थे. और साथ में उन्होंने फिर राम को देखकर कहा कि शुड आई रिलीज अ स्पेशल एरो एंड किल हिम, एंड दैट एरो विल फाइंड वेयर ही इज एंड किल हिम. सो राम ने क्या उत्तर दिया, नहीं, क्योंकि वो इनविजिबल है, यू कैनॉट किल हिम लाइक दैट, इट इज अगेंस्ट द धर्मा. सो राम डिंट अलाउ हिम टू शूट दैट एरो. एंड फाइनली व्हेन इंद्रजीत वॉज विजिबल एंड व्हेन दे वर फाइटिंग दैट फाइनल बैटल, तो फाइनल एरो जो लक्ष्मण ने, जिससे इंद्रजीत के हृदय को भेद किया, वो एरो रिलीज करने के पहले लक्ष्मण ने एक प्रेयर ऑफर किया, क्योंकि तब तक उनका फाइटिंग ही चल रहा था. तो लक्ष्मण ने कहा, इफ माई ब्रदर लॉर्ड राम हैज परफेक्टली फॉलोड धर्मा, देन आई रिक्वेस्ट, आई प्रे दैट मे दिस एरो पियर्स द हार्ट ऑफ इंद्रजीत. और तभी वो तीर जाके इंद्रजीत के हृदय को भेद करता है. मतलब भगवान राम ने धर्म का पालन किया परफेक्टली. सो लाइक दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. और बट द पॉइंट इज वी हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट इज मिस्टेक. ओवर कॉन्फिडेंस, एरोगेंस, एंड ही रिफ्यूज्ड टू अंडरस्टैंड सुग्रीव. इफ यू हैड बीन लिटिल मोर हम्बल देन थिंग्स कुड हैव बीन सॉर्टेड आउट. कभी कभी जब हम गुस्सा होते हैं ना, एंड वी आर ओवरकम बाय एंगर, वी लूज सेंस ऑफ डिस्क्रिमिनेशन राइट एंड रॉन्ग कंप्लीटली. वो बोलते हैं ना, एंगर इज वन लेटर शॉर्ट ऑफ डेंजर. उसमें डी डाल दे तो डेंजर. एंड मेनी टाइम्स इट हैपन्स, यू नो, समटाइम्स वेन वी आर ओवर कॉन्फिडेंट, वी थिंक आई कैन एनालाइज एवरी वन, आई कैन अंडरस्टैंड उसका इंटेंशन क्या है, वी बिकम टू स्मार्ट. लाइक समटाइम्स यू नो, यू मे गिव अ क्लास
And somebody in the audience may think, ah, mere liye class diya, inka agenda tha, management agenda ko leke class diya. We have to be careful, kya bol rahe hain, kyunki you may misunderstand. We don't know how people will think, what they will think. So it is very, very, और भगवान राम ने वाली को ऐसे ऐसे बहुत सारे कॉन्ट्रोवर्सीज है रामायण में. एक्चुअली कॉन्ट्रोवर्सी कुछ नहीं है रामायण पढ़ेंगे तो, पर लोग कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट करते हैं. सो वी हैव टू बी केयरफुल. एंड एक जो इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल इसमें क्या है, धर्म. धर्म जो है ना, उसका जो सूक्ष्म जो रूप है, धर्म का दो अंडरस्टैंडिंग है. एक तो है जो वन इज स्पेसिफिक, मतलब वेरी वेरी क्लियर, ये सही है ये गलत. दूसरा जो है ना, धर्म का एक स्पेसिफिक अंडरस्टैंडिंग है और एक कॉन्टेक्चुअल है. कॉन्टेक्चुअल मतलब प्रासंगिक. कॉन्टेक्स्ट में, उस कॉन्टेक्स्ट में, उस परिस्थिति में धर्म का जो प्रयोग है, एप्लीकेशन है, वो कैसे है, इट डिपेंड्स ऑन द सर्कमस्टेंस. जैसे कुछ अब ये दो धारणाएं हैं धर्म के बारे में. एक है प्रासंगिक कॉन्टेक्चुअल, एक है परफेक्ट स्पेसिफिक. ये गलत है. जैसे किसी का वध नहीं करना चाहिए, ये धर्म है, ये रूल है. पर अगर कोई आतंकवादी आक्रमण करता है और लोगों को बचाने के लिए अगर आपने उस आतंकवादी को मार दिया, आपको तो पुरस्कार मिलेगा. हालांकि वो धर्म का सिद्धांत है, पर वो सिचुएशन में हाउ इट इज अप्लाइड डिफर्स. इसलिए कोई भी कार्य धर्म उचित है कि धर्म उचित नहीं है, उसको निर्धारित करने के लिए हमें तीन चीज देखना चाहिए. जैसे आप अभी कुछ कर रहे हो, क्या वो धर्मयुक्त है कि धर्मयुक्त नहीं है, इज इट राइटियस और नॉट. सो यू हैव टू अंडरस्टैंड द इंटेंट, द कंटेंट एंड द कॉन्सिक्वेंस. इरादा क्या है मेरा इस कार्य के पीछे, इरादा है, उसके बाद वो कार्य क्या है जो आप कर रहे हो और उसका परिणाम क्या है. जैसे कोई प्रामाणिक डॉक्टर है, जेन्युइन डॉक्टर, उसका इरादा अच्छा है, इंटेंट इज ओके, और वो सर्जरी करता है, कार्य अच्छे से करता है, और उसका परिणाम क्या है, वो पेशेंट ठीक हो गया, तो तीनों बराबर है, सो इज राइट. बट कभी कभी कोई नीम हकीम क्वैक डॉक्टर, चीटर डॉक्टर रहता है, उसकी इरादा गलत है और वो सर्जरी में किडनी निकाल लेता है, पेशेंट डाइस, दैट इज ग्रॉस वायलेशन ऑफ धर्म. तो कभी कभी क्या होता है, जैसे दशरथ महाराज के केस में, दशरथ महाराज का इरादा अच्छा था, क्या था, वो तो राम से प्रेम करते थे, पर कार्य क्या किया उन्होंने, उन्होंने अपने ही सबसे प्रिय पुत्र, जो बिल्कुल दोष से मुक्त थे, जो आदर्शवादी थे, जो अच्छे गुणों से पूरी तरह से संपन्न थे, उनको ही निष्कासित कर दिया, उनको ही अयोध्या से निकाल दिया. तो आप कहोगे कार्य गलत है, पर इरादा अच्छा है, और परिणाम क्या है, अपने पुत्र का स्मरण करते हुए उन्होंने अपने प्राण को त्याग दिया और भगवत धाम चले गए. तो एंड रिजल्ट वॉज ऑल्सो इन वन सेंस गुड, इंटेंशन वॉज गुड, टू आउट ऑफ थ्री पास. सो यू कैंट ब्लेम हिम. एंड वॉट दशरथ महाराज डिड इज, अभी कमेंट्री देना बहुत आसान है, पर हमारे जीवन में कभी ऐसी परिस्थिति आती है धर्म का, जब वो होता है विकल्प, ये करना है कि ये करना है, धर्म संकट कहते हैं ना. किसी के जीवन में अगर धर्म संकट नहीं आया है तो प्लीज कंटिन्यू लिविंग, वेरी सून यू विल गेट. बहुत ही जगत ऐसा बनाया है भगवान ने कि धर्म संकट तो आना ही है. गलत और सही के बीच में हमें पता है कि सही को स्वीकार करना है, पर जब दो सही रहता है तभी धर्म संकट आता है. अभी दशरथ महाराज एट रघुकुल रीत सदा चली आए, प्राण जाए पर वचन न जाए. क्या उन्होंने फॉलो किया उसको, कैन यू इमेजिन, ही गेव अप हिज ओन डियर मोस्ट सन. वॉट एग्जाम्पल, इम्पॉसिबल फॉर एनीबडी टू डू. चैतन्य महाप्रभु बोलते हैं ना कि मैं, मेरे हृदय में कृष्ण के लिए कुछ प्रेम ही नहीं है, क्योंकि अगर प्रेम होता तो मैं जीवित ही नहीं रहता, भगवान के विरह में मैं मर जाता था. और जो चैतन्य महाप्रभु ने कहा वो दशरथ महाराज ने किया. मीन्स ही एक्चुअली लव द लॉर्ड सो मच दैट ही डाइड इन सेपरेशन. सो हु कैन डाउट इज लव. बट व्हाट डिड ही डू, ही वॉज रेस्पॉन्सिबल फॉर राम गोइंग टू द फॉरेस्ट.
आपोगे नहीं, वो रिस्पॉन्सिबल नहीं थे, वो तो मंथरा और कैकेयी का षड्यंत्र था, पर राजा तो दशरथ महाराज थे ना, उन्होंने अपने मुख से नहीं कहा राम को जाने के लिए, बट कैकेयी डिड दैट, बट ही वॉज रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट, बट यू कांट ब्लेम हिम, वी हैव टू लर्न अ लेसन फ्रॉम दैट, कि हम भी शपथ लेते हैं, हम भी प्रतिज्ञा लेते हैं ना दीक्षा के समय, विवाह संस्कार के समय, वी टेक वॉव्स, तो उसको जिंदगी भर निभाने के लिए हमें प्रेरणा देते हैं दशरथ महाराज टू टेक अ वॉव एंड लिव अप टू इट, बट वॉट यू हैव टू गो थ्रू इज एक्सट्रीमली डिफिकल्ट. धर्म, धर्म का अर्थ क्या है, वो ध्रु धातु से बन आता है, ध्रु धातु, ध्रु मीन्स मेंटेन. इस जगत में कुछ ऐसे नियम हैं, यूनिवर्सल कॉस्मॉस में देयर आर सर्टेन रूल्स विच एंश्योर दैट देयर इज हार्मनी एंड बैलेंस इन यूनिवर्सल ऑर्डर. यूनिवर्सल ऑर्डर में एक संतुलन रहे, उसके लिए अगर हर एक व्यक्ति अपने निर्धारित कर्तव्यों का पालन करेगा तो वो धर्म की स्थापना होती है. जैसे कोई विद्यार्थी है, वो प्रामाणिकता से पढ़ाई करता है तो वो धर्म का आचरण कर रहा है. कोई माँ अपने बच्चों का अच्छे से ख्याल रख रही है, उनको प्रेम दे रही है, तो वो धर्म का पालन कर रही है. तो हर एक के जीवन में कुछ कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं शास्त्रों में, जिससे एक यूनिवर्सल ऑर्डर में एक बैलेंस रहता है, तो वो उसे कहते हैं धर्म. पर प्रॉब्लम तब होता है जब कॉन्फ्लिक्ट होता है दो ड्यूटीज में. यू अंडरस्टैंड, आई एम एबल टू मेक द पॉइंट क्लियर? सो वी गो थ्रू, जस्ट लाइक अभी एक व्यक्ति थे, उन्होंने कहा कि मेरे पत्नी और बच्चे अभी अमेरिका में, हम लोग सेटल्ड हैं, और मेरी पत्नी कह रही है कि अभी इधर ही रहना चाहिए, और मेरे माता पिता कह रहे हैं अभी कि आप बेटा वापस आ जाओ इंडिया, तो क्या करना चाहिए उनको? धर्म संकट है ना ये, ही इज टॉस्ट. जैसे एक व्यक्ति ने कहा, प्रभु मेरे करियर में अभी मेरा अच्छा ग्रोथ हो रहा है, और मुझे बस ऑफिस में भी और 4 घंटा एक्स्ट्रा मुझे देना है एवरी डे फॉर द नेक्स्ट 1 or 2 years, देन आई विल गेट दिस, मेरा जो गोल है मैं अचीव कर पाऊंगा, जिससे मैं आगे अपने परिवार का भविष्य को अश्योर कर सकता हूँ. और उसी समय उनकी बेटी बीमार पड़ने लगी, एंड दैट उनकी बेटी को जरूरत था कि थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम अपनी बेटी के साथ बिताए. दिस वॉज अ क्लासिक केस ऑफ धर्म संकट. एवरीबडी गोज थ्रू दिस. सो वॉट इज राइट, वॉट इज रॉन्ग, हमको कमेंट्री देना बहुत आसान है इधर बैठ के, पर हर एक के जीवन में ऐसा संकट, ऐसा एक विकल्प आता है. एंड दशरथ महाराज के केस में हो या वाली के केस, इन वॉट एवर सिचुएशन मैन लॉर्ड एक्ट्स, वी शुड नो ही हैज एक्टेड परफेक्टली, ही हैज एक्टेड करेक्टली, एंड इज टीचिंग अस अ लेसन. सो देयरफॉर दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट लेसन. और वाली के ठीक ऑपोजिट कॉन्ट्रास्ट in controlling anger and not getting a victim of anger was Hanuman. क्योंकि Hanuman का जो party गया ढूंढने के लिए, Hanuman के party में 3 लोग थे main, जाम्बवान, अंगद और Hanuman. तो उनको भी 6 हफ्ते का वो दिया था deadline. और सुग्रीव ने कहा था कि वापस नहीं आओगे तो तुमको मृत्युदंड मिलेगा, ऐसे गुस्से में कह दिया था सुग्रीव ने, अगर यू शुड डोंट कम बैक विद गुड न्यूज. तो अंगद इतने गुस्सा हो गए और इतने क्रोधावेश में आकर उन्होंने कहा, वो पूरा ग्रुप पार्टी में क्या हो गया, वो सब माता पिता को ढूंढ नहीं पाए ना, तो अंगद ने कहा कि अभी सुग्रीव तो हमें मार देंगे, व्हाट डू यू एक्सपेक्ट, उसी ने तो षड्यंत्र किया मेरे पिताजी को, उसने तो मारा षड्यंत्र करके. तो इस तरह से अंगद सुग्रीव के ऊपर आरोप लगाने लगे, और उन्होंने कहा कि अभी हम वापस जाएंगे तो सुग्रीव हमें मार देगा, तो हम क्या करते हैं, हम इधर ही हम हंसन में बैठ जाएंगे, फास्टिंग करेंगे, एंड वी विल फास्ट अनटू डेथ. तो उधर ही 2 ग्रुप हो गया, वो सुग्रीव का अपना अंगद का जो पार्टी गया था माँ सीता को ढूंढने के लिए, उसमें 2 ग्रुप हो गया. एक ग्रुप ने कहा कि हम इधर ही फास्टिंग करके अपने आप को मार देंगे, और दूसरे ग्रुप में हनुमान क्या कर रहे थे, वो सबको आश्वासन दे रहे थे कि सुग्रीव हमें नहीं मारेंगे. सुग्रीव ने ऐसे एक वो करने के लिए एक यू नो स्पिरिटेड टॉक ही गेव, ही विल अंडरस्टैंड. पर अंगद ने क्या किया, ई ब्लू आउट ऑफ प्रपोर्शन, ज़्यादा ही उसको एक्सेजरेट करके, एंड ही सजेस्टेड, माइंड क्या करता है ना, माइंड हमारा मैग्नीफाई करता है एक इश्यू को लेके, बड़ा कर देता है. और हनुमान इतने इंटेलिजेंट थे, उन्होंने बहुत डेलिकेट सिचुएशन था, ही कुड हैव काउंटर आर्ग्यूड एंड ही कुड हैव एक्यूज अंगद मोर, बट ही डिडंट डू दैट. इतना मैच्योरली हैंडल किया उस सिचुएशन को, क्योंकि वो मास सुसाइड प्लान था उधर उस समय,
और उस मास सुसाइड प्लान में हनुमान ने भाग नहीं लिया, पर जो भाग ले रहे थे और सुग्रीव की आलोचना कर रहे थे उनको भी गाली नहीं दिया हनुमान, उनको भी बैलेंस किया। हनुमान को समझ गया कि अंगद जो बोल रहे हैं शब्द वो क्रोध में, उनका दिल दुखा हुआ है, वो दुख अवस्था में बोल रहे हैं। दिस इज अ वेरी गुड लीडरशिप लेसन, नॉट टू टेक द वर्ड्स लिटरली एंड अंडरस्टैंड द मूड एंड वॉट हैपन्स एट सच टाइम्स ना, वेन यू आर बैलेंस्ड एंड मेच्योर एंड यू डोंट एक्ट रेकलेसली, जब हम एक्टिंग नहीं करते हैं, अपने आप को रोक लेते हैं ना, हेल्प कम्स इन अनएक्सपेक्टेड वेज। उस समय क्या एक जबरदस्त चमत्कार हो गया उधर, हेल्प कैसे आया उनके पास? वो लोग ने डिसाइड किया अभी हम आत्महत्या करेंगे, मरेंगे, तो मरते मरते चलो हम भगवान राम के ग्लोरीज गाते हैं। तो वो जब ग्लोरीज गाने लगे तो उस समय बड़ा सा एक वल्चर आया उधर, संपाती, ह्यूज। तो उसने कहा अच्छा है, मैं तो उड़ नहीं सकता, मेरा विंग्स कटा हुआ है, मैं तो इधर ही बैठा हूँ, अच्छा ये लोग फास्टिंग कर रहे हैं, अभी मेरा अच्छा मुझे प्रसाद मिलेगा, मेरा अच्छा फीस्ट हो जाएगा। तो ये अंगद ने देखा, अंगद ने कहा देखो हमारा भाग्य कितना फूटा हुआ है, वी कुडंट सर्च मदर सीता, नाउ वी आर गोइंग टू बी ईटन बाय दिस वल्चर, फॉर लेट अस थिंक लॉर्ड राम्स ग्लोरीज। और ग्लोरीज बोलते बोलते उन्होंने जटायु का स्टोरी बीच में बोल दिया। जैसे ही जटायु का नाम सुना तो संपाति ने कहा जटायु, तुम लोग जटायु को जानते हो? मैं तो जटायु का बड़ा भाई हूं, क्या हुआ उसे बताओ। तो उन्होंने स्टोरी बताया जटायु का। तो संपाति ने कहा अरे मैं जटायु का बड़ा भाई हूं, हम दोनों जब छोटे थे बहुत पावरफुल थे, हम लोग सीधा सूर्य को पकड़ने के लिए उड़ गए आकाश में, तो मैंने और जब आगे आगे आए हम सूर्य के पास तो हीट वी कुडंट हैंडल, तो जटायु की रक्षा करने के लिए मैंने उसको ढक लिया अपने विंग्स से, तो मेरा विंग्स जो है बर्न होके गिर गया और हम दोनों नीचे गिर गए, अलग अलग जगह पे हम लोग गिर गए। तो मैं तब से एक ही जगह पे आई एम स्टक बिकॉज माई विंग्स आर ब्रोकन। तो एक ऋषि आए थे चंद्रमा ऋषि, उन्होंने मुझे वरदान दिया कि तुम यहीं रहो, तुम्हें एक दिन अवसर मिलेगा भगवान की सेवा करने का, और आज आप लोग मुझे कह रहे हो कि मेरा भाई जटायु वीर गति को प्राप्त हुआ, उसने भगवान की सेवा की, तो मैं भी सेवा करना चाहता हूँ। तो फिर अंगद ने तुरंत वहाँ पे जो दो ग्रुप हुआ था वो लोग सब एक आ गए, क्योंकि दे रियलाइज दैट नाउ संपत्ति कैन एक्चुअली हेल्प, एंड दे आस्क्ड डू यू नो वेयर मदर सीता इज। तो संपत्ति ने कहा मेरे अंदर अभी शक्ति नहीं है इतनी, मैं उड़ नहीं सकता, पर मेरी आंखें अभी भी स्ट्रांग है बिकॉज ही वॉज अ ह्यूज वल्चर, इफ आई कैन सी दैट शी इज इन दिस डायरेक्शन इन लंका इन रावणास किंगडम। सो लाइक दैट ही हेल्प द मंकीज रिकग्नाइज वेयर इज सीता, मदर सीता का उन्होंने वो बताया। तो फिर सबने कहा कि अभी जाना है लंका, राइट? सो हाउ टू गो नाउ, हु विल जम्प एंड फाइंड आउट मदर सीताज न्यूज? अभी ये देखिए वानर सैनिकों का, इनकी प्रामाणिकता देखिए, सबको उत्साह है पर कोई भी अनरियलिस्टिक और इम्प्रैक्टिकल नहीं है। एक बोलता है मैं केवल 10 योजन खुद सकता हूं, उसने ये नहीं कहा कि बस मैं तो अभी पूरा करके आऊंगा, मर गया तो मर गया राम के लिए, नहीं। कभी कभी भक्ति में ना हम लोग बहुत इम्प्रैक्टिकल हो जाते हैं, नथिंग मर्सी मर्सी विल टेक आई विल डू, ऐसा नहीं। वे टू बी मंकी सोल्जर्स आर टीचिंग अस वेरी प्रैक्टिकल लेसन, सबने प्रैक्टिकल नहीं हो सकता है। किसी ने बोला मैं 50 कर सकता हूँ, किसी ने बोला 80 कर सकता हूँ। सी देयर नॉलेज अब देयर अवेयरनेस ऑफ देयर एबिलिटी एंड देयर ऑनेस्ट एंड दे वॉन्टेड टू सर्व ऑल्सो। तो डिवोटीज को भी ना सेवा है, सेवा भाव है, उसका मतलब ये नहीं कि बिकम क्रेजी एंड डू वॉट यू कैनॉट डू। डोंट डिस्ट्रॉय योर सेल्फ, डोंट बिकम शहीद भगत सिंह, लंबे रेस का घोड़ा बनना है नो? और आप शहीद हो गए ना कोई आपको याद भी नहीं करेगा। सो देयरफॉर बी वी हैव टू टेक इंस्पिरेशन फ्रॉम दिस मंकी सोल्जर्स, वेरी ऑनेस्ट, करना है सेवा पर ये नहीं कूद सकते, पॉसिबल नहीं है। अंगद ने कहा मैं कूद लूंगा 100 हो जाएगा मेरे से, पर वापस नहीं आ पाऊंगा क्योंकि वो पूरा ताकत चला जाएगा उसे। जाम्बवन ने कहा जब मैं जवान था तो मैं 22 बार पूरा अर्थ का भ्रमण किया एक जंप में, 22 टाइम्स, पर अभी तो मैं नहीं जा सकता। तो हनुमान चुपचाप बैठे थे उधर। हनुमान को भगवान ने क्या है, उनको एक शाप मिला था, वो वरदान के रूप में साबित हुआ क्योंकि जो बच्चे थे तो बहुत शरारत करते थे। तो ऋषियों ने कहा कि इतनी शक्ति है हनुमान के पास, तो ये तुम्हारी शक्ति का सब तुम भूल जाओगे और पुनःस्मृति तब होगी जब कोई तुम्हें याद दिलाएगा उसके बारे में। तो जाम्बवन ने देखा हनुमान चुपचाप बैठे हैं, तो हनुमान को याद दिलाया, हनुमान याद है तुम्हारे अंदर बहुत शक्ति है, तुम वो कर सकते हो जो कोई नहीं यहाँ पर कर सकता।
फिर हनुमान को सब उसको उनको याद आया सब। तो हमारे जीवन में भी इस मानव समाज में बहुत सारे जांबवान भी हैं, जो हमारे टीचर्स हैं ना वो जांबवान हैं। ये दुनिया में क्या है, सिर्फ हनुमान का ग्लोरी होता है, हनुमान के मंदिर सब जगह रहेंगे। जांबवान का मंदिर केवल जम्मू में मैंने देखा, एक छोटा सा मंदिर है, बहुत कम जगह पर है। जांबवान को कोई ग्लोरीफाई नहीं करता है, जांबवान खुश है अपना जांबवान का जो सेवा करके। जांबवान को इनसिक्योरिटी नहीं हुआ, बाद में जब हनुमान वापस आए, भगवान रामचंद्र ने हनुमान को ग्लोरीफाई किया बहुत। जांबवान को ये नहीं लगा रहे मैंने इसको हेल्प किया, नहीं। जांबवान वाज सेटिस्फाइड, जांबवान इज कंटेंटेड, ही डिडंट फील इनसिक्योर। एंड हनुमान एक्चुअली इसमें देयर आर मेनी टीचर्स, आई नो सम ब्रह्मचारी, मैंने आपके कुछ दोस्तों को जानता हूँ जो वो टीचर के रोल में बहुत संतुष्ट हैं, जो प्रामाणिकता से गाइडेंस देते हैं, सिंसियरली प्रेम से गाइडेंस देते हैं दूसरों को, और दूसरों को आगे आते ऊपर आते देखकर उनको आनंद आता है। मैं कितने लोगों को जानता हूँ ऐसे, तो दे आर एक्चुअली हीरोज, यू नो, आवर पेरेंट्स, आवर एल्डर्स, जिन्होंने हमें मार्गदर्शन दिया है। समाज में कितने जांबवान की आवश्यकता है, अगर सब हनुमान बनने, आर्टिफिशियली इफ यू ट्राई टू बी हनुमान यू विल गो क्रेजी। वो मैं पोस्टर्स देखता हूँ, अवेकन द हनुमान विद इन। वॉट इफ यू आर ऑर्डिनरी सोल्जर, आपका कोई जगह नहीं है राम की आर्मी में, सबके लिए जगह है। सो वी शुड नॉट गेट टू एक्साइटेड अबाउट बींग हनुमान, हमें अपने अवकाश में रहना चाहिए, यथाशक्ति जितना योगदान कर सकते हैं प्रेम से करना चाहिए, नॉट आर्टिफिशियली, एक कृत्रिम ढंग से एक बहुत बड़े महावीर योद्धा बनने की ऐसे कामना नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि हरेक के लिए जगह है, सेवा हरेक के लिए है। तो वी शुड बी हैप्पी, वी शुड बी कंटेंटेड, एंड वी शुड कॉन्ट्रीब्यूट अवर बेस्ट। और अब जब हनुमान ने जो सेवा किया, अगर वो करने जाएंगे तो आपको उसके लिए रेडी रहना पड़ेगा, क्योंकि हनुमान व्हाट ही डिड व्हेन ही वेंट ऑन मंदारा माउंटेन एंड ही स्टूड महिंद्रा माउंटेन, एंड व्हेन ही स्टूड ऑन द महिंद्रा माउंटेन एंड ही जंप्ड, तो क्या हो गया, पूरा पर्वत हिल गया, सारे जो आसपास जो पेड़ थे श्रब्स थे सब टूट गए, एवरीथिंग गॉट स्कैटर्ड, ऑल द एनिमल्स स्टार्टेड रनिंग हियर एंड देयर, एवरीथिंग पूरा उल्टा पुल्टा हो गया सब। तो कोई हनुमान जैसा सेवा करता है ना, पावरफुल सेवा करेगा, पर सेवा में क्या होगा, बहुत सारा चीज डिस्टर्ब हो जाएगा। तो आपको हनुमान का सेवा भी चाहिए तो उसका यू हैव टू बी रेडी टू पे द प्राइस ऑल्सो। हमको वो नहीं चाहिए, वी शुड हैव एवरीथिंग पीसफुल, एवरीथिंग सिस्टमैटिक। वो हनुमान जैसा सेवा करेगा, आर वी रेडी फॉर दिस? सो दैट इज अ नेचुरल थिंग दैट हैपन्स। बट हनुमान वॉज वेरी मेच्योर, ही हैंडल द सिचुएशन नाइसली। और जब जांबवान ने याद दिलाया हनुमान को उनकी शक्ति का, तो हनुमान जी ने कहा, आई कैन जम्प ओवर द एंटायर अर्थ एंड कम बैक 1000 times। जांबवान का देखो पीक में 22 था, he could do it 1000 times, and he had the speed of the mind, he could jump. And then there is a beautiful story of how Hanuman jumped and he went to Lanka. और उसमें बहुत सारे सुंदर सुंदर शिक्षाएं मिलती हैं, कैसे जब वो पहले उनको फर्स्ट ऑब्स्टिकल उनके जर्नी में मैनाक पर्वत, वो दैट माउंटेन केम अप टू गिव रेस्ट टू हनुमान, कि आप थोड़ा आराम करो फिर जाओ लंका। तो हनुमान जी ने उनको सम्मान दिया, उनकी सेवा को स्वीकार भी किया, टच किया बस मैनाक पर्वत को और कहा कि मैं मिशन में हूँ, आई कैनॉट टेक रेस्ट नाउ, आई हैव टू रश टू लंका। सो ऑनरिंग मैनाक माउंटेन ही जंप। तो देयरफॉर इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट लेसन, व्हेन वी आर ऑन अ मिशन नो कंप्लेसेंसी। कभी कभी क्या होता है, कंफर्ट्स, भक्ति में ना कंफर्ट्स आता है, सुख सुविधाएं आती हैं, ऐसा लगता है कि थोड़ा आराम कर लेते हैं अभी। बैड एंड बेस्ट, इट इज ईजी टू चूज बेस्ट, बट गुड एंड बेस्ट, देन द माइंड चीट्स अस, टेक द गुड, रिलैक्स। No, but one who is focused like Hanuman, he will respect Mainak Parvat and he will continue. बाद में जब आगे गए तो सुरसा, जो नाग लोक के बहुत बड़े, वो she was a leader, she was the mother, and she was told by the devatas to test Hanuman का जो बुद्धि और बल, उसकी परीक्षा करने के लिए सुरसा को बताया। तो सुरसा said, you cannot go beyond me, I have got power, मुझे आशीर्वाद मिला कि जो भी यहाँ से जाएगा मेरे मुंह में प्रवेश करना होगा। तो हनुमान ने कहा, मैं तो आपसे बड़ा हूँ साइज में बहुत, आई कैन नॉट एंटर योर माउथ। सो शी मेड हर माउथ बिग, सो हनुमान मेड हिमसेल्फ बिगर एंड शी मेड इवन बिगर। सो शी मेड 100 योजना, तो हनुमान ने 120 किया अपना।
शी मेड 120, ही मेड 140, ऐसा करके बड़े हो गए हनुमान जी बहुत। फिर जब सुरसा का मुंह बहुत विशाल हो गया, फिर हनुमान ने एकाएक अपने आप को तुरंत छोटा कर दिया, सीधा अंदर चले गए सुरसा के मुंह में और बाहर आ गए। और तब तक सुरसा को बंद होने में टाइम लगता है, वो बड़ा था ना, तो धीरे धीरे बंद हो गया, तब तक हनुमान वॉज आउट। मैंने हनुमान केम आउट, ही सेड सी आई फुलफिल्ड योर क्राइटेरिया ऑल्सो। तो शी सेड वाओ, तुम कितने क्लेवर हो, तुम कितने इंटेलिजेंट मंकी हो। तो शी वॉज वेरी वेरी हैप्पी विद हिम। एंड सो दिस इज अनदर इंपॉर्टेंट लेसन, यू नो, कभी कभी प्रतिस्पर्धा होती है ना, कॉम्पिटिशन होता है, उसमें कभी हम छोटे छोटे चीज़ों के लिए झगड़ा करते रहते हैं। तो वो ऐसा करेगा तो मैं और बड़ा करूँगा ना। वेन वेन वी वेन वेन टू डेवोटीज आर देर इज अ पोटेंशियल कॉन्फ्लिक्ट, बेटर टू बिकम स्मॉल इमिडिएटली। वेन यू बिकम स्मॉल, ऑल टेंशन इज डिफ्यूज्ड। सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू डिफ्यूज द टेंशन बाय बिकमिंग स्मॉल। तो ये हमारे हनुमान जी ने इसमें सिखाया सुरसा के साथ। और बाद में आगे गए तो फिर सिम्मी का बहुत ही ईर्ष्यालु सर्प के रूप में थी वो। उसके पास एक विशेष शक्ति थी कि वो किसी के परछाई को पकड़कर पूरा अंदर खींच सकती थी। तो हनुमान जी आगे उड़ ही नहीं पा रहे थे, तो सिमिका ने उसको अंदर खींच लिया। तो सिमिका ने अपने मुंह को विशाल किया और एंड हनुमान वॉज गेटिंग इन सक्ट। तो हनुमान जी ने क्या किया, ही अंडरस्टूड दैट ही इज गोइंग इन। सो ही ऑन द स्पॉट, लुक एट हिज प्रेजेंस ऑफ माइंड, ही फोकस्ड ऑन एंटरिंग राइट इन टू अर हार्ट फ्रॉम द माउथ। ही डायरेक्टली, ही डिडंट अलाउ हिमसेल्फ टू बी स्टक इन अर माउथ एंड लैमेंट, अरे आई एम गेटिंग सक्ड इन। ही डायरेक्टली वेंट इनसाइड अर स्टमक, इनसाइड अर बॉडी, एंड देन फ्रॉम देयर ही मेड हिमसेल्फ वेरी बिग एंड क्रश्ड हर एंड किल्ड हर एंड केम आउट। इट इज सेड दैट एनवी इज लाइक दैट, एनवी सक्स यू इनसाइड इनसाइड इनसाइड। एनवी के साथ समझौता नहीं कर सकते, एनवी को डिस्ट्रॉय करना पड़ता है। सो दैट्स हाउ हनुमान टीचर्स अस टू टेक केयर ऑफ एनवी। और फिर बहुत बड़ा स्टोरी है, फिर वो लंका में गए तो गेट में लंकिनी थी, गेट कीपर, शी डिडंट अलाउ हिम टू गो, शी एक्चुअली सॉ हनुमान बिकमिंग स्मॉल एंड एंटरिंग, हनुमान जी को रोका। सो हनुमान जी स्लैप्ड हर स्ट्रेट, तो शी वॉज बिविल्डर्ड, शी सेड अरे ब्रह्मा जी ने बोला था जब कोई आके मुझे झापड़ मार के जाएगा अंदर, सो दैट इज द डे लंका विल बी डिस्ट्रॉयड। सो शी ब्लेस्ड एंड देन शी वेंट टू टेल रावण। दैट टाइम हनुमान जी एंटर्ड एंड हनुमान जी सर्च एवरीवेयर। और पता है आपको, रामायण में बहुत सुंदर वर्णन है कि हनुमान जी ब्रह्मचारी हैं, रावण के सब पैलेसेस में सब माताओं को देख रहे हैं ध्यान से, क्या सीता यहाँ पर है, एंड देन उनको फिर थॉट आया, अरे मैं क्या कर रहा हूँ, बट देन इफ नो आई एम फोकस्ड ऑन सर्विस, बट देन ही कुडंट फाइंड सीता एनीवेयर। फिर उन्होंने रावण के पैलेस में देखा, एक बहुत सुंदर स्त्री रावण के बगल में सोई हुई है, देन ही थॉट इट इज सीता, देन ही रियलाइज नो, मदर सीता विल नॉट बी हियर। फिर हनुमान जी को वो असफल हो गए, सब जगह ढूंढा, सीता माता को ढूंढ नहीं पाए। तो ही स्टार्टेड गेटिंग डिस्टर्बिंग थॉट्स, ही स्टार्टेड थिंकिंग ओ अभी मैं फेल हो गया, वापस जाऊंगा बैड न्यूज़ के साथ, तो राम जी को दुख हो जाएगा, वो अपने प्राण त्याग देंगे, राम जी का निधन हो जाएगा तो फिर लक्ष्मण तो जीवित नहीं रह पाएंगे, और राम लक्ष्मण मर जाएंगे तो फिर मेरे जो बेस्ट फ्रेंड हैं और जो मेरे लीडर हैं सुग्रीव, वो मर जाएंगे, अगर वो मर गए तो सारे वानर सेना के लोग आत्महत्या कर लेंगे, तो सारे जो उनके वाइफ जो फिर विधवा हो जाएंगे। तो ऐसे सब थॉट्स आने लगा उनको। सी द बेस्ट ऑफ द पीपल ऑल्सो गेट समटाइम्स डिसअपॉइंटेड एंड डिस्करेज्ड, बट ही अलाउड, हनुमान ने क्या किया, वो जो डिस्करेजमेंट था, वो जो सेटबैक था, ही यूज दैट टू बिकम स्ट्रॉन्गर। सी देर इज अ डिफरेंट बिटवीन बींग डिसअपॉइंटेड एंड बींग डिस्करेज्ड। वी ऑल गेट डिसअपॉइंटेड इन लाइफ, but you can be disappointed and not discouraged, but if you get discouraged that is dangerous, we discourage nahi hona chahiye। to hanuman ji fir bahut bada past time hua, fir wo gaye ashok vatika mein, unhone maa sita ko dekha, hum log abhi sri lanka gaye the to wo jagah par gaye jahan par hanuman ji aur sita ka jo first meeting tha, itna acha jagah hai wo, beautiful temple, wahan pe tamil brahmin pujari the, unhone wahan bahut acha katha kiya govind prabhu ne, बहुत सुंदर जगह है छोटा सा। सो एनीवे, सो सीता माँ सीता का फिर वो उनको हनुमान राम जी का वो रिंग देते हैं, बहुत सुंदर पास्टर में, वो माँ सीता को कहते हैं कि आप मेरे पीछे आ जाओ बैक पे, वी विल गो बैक, आई विल टेक यू बैक टू लॉर्ड राम। तो मदर सीता टेल्स हिम कि आई कैन नॉट टच एनी अदर मैन, रावण फोर्सफुली बॉट, बट लेट लॉर्ड राम कम हियर एंड टेक मी। सो हनुमान इज वेरी हैप्पी विद हर। फिर हनुमान जी क्या करते हैं,
फिर हनुमान जी सोचते हैं, देखो सेवा का बेस्ट एग्जाम्पल हनुमान जी ने किया, उनको जो सेवा बोला था कर दिया, एक्स्ट्रा सेवा करेंगे अभी। जो वर्ल्ड का जो फर्स्ट सर्जिकल स्ट्राइक इन्होंने किया हनुमान जी ने, उन्होंने बोला अभी कुछ स्पेशल सेवा करेंगे, तो उन्होंने फिर वो पूरा अशोक वाटिका को डिस्ट्रॉय किया, बहुत डिटेल में है, लॉन्ग पास्ट टाइम है। इवन किल्ड वन ऑफ रावण सन्स अक्षय, उस अक्षय कुमार, उसको भी मार दिया, बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। वो बाद में देन ही हैड, उनको एक वरदान मिला था कि ब्रह्मास्त्र भी उन पर काम नहीं करेगा, तो टेम्पररी काम करेगा, तो वो इंद्रजीत से बंधे गए, फिर रावण के पैलेस में सामने उनको प्रस्तुत किया। देखिए रामायण में कितनी संवेदनशीलता बताई गई है, सेंसिटिविटी। जब राम लक्ष्मण पहली बार हनुमान को मिले, हनुमान को सुग्रीव ने भेजा था कि तुम जाके अपने आप को एक डिस्गाइज में जाओ, ब्राह्मण बन के जाओ और पता करो कि ये लोग कौन है, योद्धा वीर कौन है। तो जब और हनुमान तो भगवान राम के अनन्य भक्त हैं, पर जब वो भगवान राम को पहली बार मिले, उन्होंने अपने आप को सही में प्रस्तुत नहीं किया हनुमान के रूप में, उन्होंने एक ब्राह्मण के रूप में प्रस्तुत किया। और भगवान ने गीता में कहा, ये यथामाम प्रपद्यन्ते ताम सदैव भजाम्य हम, आप जैसे मेरे पास आओगे मैं वैसे आपके साथ आदान प्रदान करूंगा। अगर आप थोड़ा छल कपट या थोड़ा डिस्गाइज में आओगे तो मैं भी आपको पूरी तरह से दिखूंगा नहीं। तो हनुमान जी पहचान नहीं पाए भगवान राम को, क्योंकि वो भी खुद ऐसे आए थे। तो जब उन्होंने परिचय पूछा और भगवान राम और लक्ष्मण ने अपना परिचय दिया, और जब सुग्रीव जब हनुमान से पूछा कि तुम्हारा परिचय क्या है, तो हनुमान जी ने कहा कि मैं सुग्रीव का दास हूं। तो भगवान राम ने पूछा, अरे ये तो मेरा दास है, अनन्य दास है, इसने ऐसे कैसे कह दिया मैं सुग्रीव का सर्वेंट हूं। फर्स्ट आइडेंटिटी क्या है आपका, कृष्णा सर्वेंट। तो भगवान राम ने कुछ कहा नहीं, और बाद में हनुमान जी को भी लगा मैंने क्या किया, मैंने क्या कह दिया उनको। आई शुड नॉट हैव सेड दैट, ऐसा होता है ना कभी कभी, हम बोल देते हैं बाद में लगता है अरे अरे मैंने क्या बोल दिया, ऐसा नहीं बोलना चाहिए, ऐसा होता है ना हमारे प्रीचर्स के बाद, हमेशा होता है ऐसा लेक्चर में, अरे क्यों बोल दिया, बोलने के बाद समझता है। तो हनुमान जी को बाद में लगा, अरे व्हाट डिड आई डू, बट हनुमान जी वॉज वेटिंग फॉर द राइट टाइम। जब रावण के सामने उनको प्रस्तुत किया गया और उनको पूछा गया कि तुम कौन हो, तब हनुमान ने कहा मैं राम का दास हूं। दैट टाइम इमीडिएटली रेक्टिफाइड एंड ही करेक्टेड द सिचुएशन, सो लाइक दैट। तो फिर वो पूरा बहुत बड़ा डिस्कशन हुआ उधर असेंबली में। सो रावण सेड यू शुड बी किल्ड, विभीषण सेड इज अ मैसेंजर, मैसेंजर कैन नॉट बी किल्ड। तो रावण ने कहा उसके पूछ पे आग लगाओ, एंड देन एंड नथिंग हैपेंड टू हिज टेल, एंड ही वाज थिंकिंग अरे मुझे कुछ आग ही नहीं लग रहा है फायर, देन ही रियलाइज मदर सीता इज प्रेइंग फॉर हिम। देन हनुमान बर्न द होल लंका। और बाद में हनुमान जी को ही लगा कि मेरे क्रोध में मैंने क्या, क्रोध का उपयोग है, वी शुड यूज एंगर फॉर सर्विस बट नॉट लेट एंगर यूज अस। तो हनुमान जी भी खुद क्रोधावेश में, उनको लगने लगा कि मैंने शायद ज्यादा कर दिया, और बाद में वो लैमेंट करने लगे, अरे कहीं मैंने इतना आग लगा दिया, कहीं ऐसा ना हो कि माँ सीता का प्राण डेंजर में हो, आई जस्ट होप शी इज नॉट इन डेंजर। फिर एक आकाशवाणी हुई कि मदर सीता इज सेफ, एंड ही फेल्ट पैसिफाइड, एंड देन ही वेंट टू द टॉपेस्ट गेट ऑफ लंका एंड ही रोड टू ऑल द लंकावासीज दैट दिस इज एन ऑर्डिनरी सर्वेंट ऑफ राम, जस्ट वेट व्हाट विल हैपन व्हेन ऑल ऑफ देम कम। ये रावण का स्पेशलिटी, हनुमान जी का स्पेशलिटी है, ये टुमारो विल डिस्कस मोर, बट बेसिकली हनुमान जी यूज एंगर प्रॉपरली, वेर एज वाली लॉस्ट कंट्रोल ऑफ इट। सो दिस इज एन एग्जाम्पल वी गेव फॉर एंगर। टुमारो वील डिस्कस मोर फ्रॉम रामायण, टुमारो वील कीप इट लिटिल फ्री स्टाइल, कल प्रेरणा के आधार पर जो अच्छा लगे वो करेंगे। पर अभी ग्रीड के लिए हमारे पास दो कैरेक्टर्स हैं, मंथरा के एंड कंपेयर्ड विद भरत महाराज। भरत महाराज की कथा हमने पिछले साल 2 घंटा किया था, तो इस बार हम भरत महाराज की कथा नहीं करेंगे, पर मंथरा के चरित्र और कैकेयी के जो उनका जो कॉन्शियसनेस उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। इफ़ यू हैव टाइम टुमारो वील डिस्कस दैट। तो थैंक यू वेरी मच फॉर योर पेशेंट हियरिंग, वेरी ग्रेटफुल टू यू। सीताराम लक्ष्मण हनुमान की जय, श्रील प्रभुपाद की जय। किसी का कोई प्रश्न, टीका, टिप्पणी? मैं राज परीक्षित प्रभु का हाथ देख रहा हूँ ऊपर, कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं, कुछ कमेंट दे दीजिए, प्रश्न मत पूछिए। हरे कृष्णा प्रभु जी। यस, बहुत बहुत शुक्रिया आपने इतने भगवत कथा का वर्षा किया हम पे। प्रभु जी, जो दशरथ महाराज थे उनके बारे में भी हम वैष्णव समाज में भी अलग अलग प्रकार से उसका इंटरप्रिटेशन देखते हैं,
कि जो धर्म है और भक्ति में वो उसमें थोड़ा सा अलग अलग तरीके से उसे इंटरप्रेट किया जाता है। जैसे कि कुछ कुछ भक्त है जो कहते हैं कि दशरथ महाराज ने क्योंकि प्रभु रामचंद्र का त्याग किया, उनको वन में भेजा, इसलिए उनको स्वर्ग प्राप्त हुआ, भगवत धाम है। लेकिन हम जब हम भक्ति के दृष्टिकोण से देखते हैं तो हम ये कहते हैं कि वो सबसे उन्होंने भी लंबा भाव अनुभव किया, उनकी विरह में देह त्याग किया तो भगवत धाम गए, तो इसको हम कैसे समझ सकते। अरे ये तो डिस्कस किया ना आज हमने, चैतन्य महाप्रभु का वो श्लोक लिया ना, चैतन्य महाप्रभु कहते हैं कि आई एम नॉट डाइंग, दैट मीन्स आई डोंट हैव लव फॉर द लॉर्ड, एंड दशरथ महाराज डाइड रिमेंबरिंग, ही इज द ग्रेटेस्ट, वन ऑफ द ग्रेटेस्ट डिवोटीज। आज धर्म संकट के ऊपर डिस्कस किया ना प्रभु जी हमने आज क्लास में। नहीं, कुछ वैष्णव ये भी कहते हैं कि दशरथ महाराज स्वर्ग में गए, भगवत धाम नहीं गए। अभी वो वैष्णव अपने देखो, वो उनका जो मूड है ना कैसा है, दे आर सी यू हैव टू अंडरस्टैंड इट इन द प्रॉपर कॉन्टेक्स्ट। वो एक रस है, जैसे आप कुछ वैष्णव को देखेंगे जब वो वैष्णव की स्तुति करते हैं, भजन है, गंगारा परशा होइबे पश्चात पावन दर्शन पवित्र करो ये तुम्हारा गुण। वो वैष्णव की स्तुति में कहते हैं कि अरे गंगा में तो स्नान करना पड़ता है गंगा से शुद्ध होने के लिए, पर वैष्णव को बस देखने से हम शुद्ध हो जाते हैं। तो इस तरह से कंपेयर करते हैं, ऐसा लगता है कि वैष्णव गंगा से अधिक, गंगा माता से, गंगा नदी से अधिक पावन। तो अभी वो उसमें इज ग्लोरिफाइंग वैष्णव, दैट डजंट मीन ही इज नॉट अप्रिशिएटिंग मदर गंगा। तो कभी कभी ये बताने के लिए कि कैसे वी शुड बी सो अटैच टू कृष्णा, वी शुड ओनली वॉन्ट कृष्णा, तो कोई ऐसा एक यू नो ई मे इन दैट मूड से समथिंग, बट दैट डजेंट, दैट इज नॉट हेल्ड अगेंस्ट दशरथ महाराज। वी शुड नो दैट फॉर अस, आई डिस्कस ना, आज हमने डिस्कस किया कैसे दशरथ महाराज जो प्रिंसिपल्स है, जो सिद्धांत है, प्रिंसिपल्स, उसको फॉलो करने में ही सेटिंग एन एग्जाम्पल फॉर अस। एग्जाम्पल ऑफ वॉट? इंटीग्रिटी। जो वॉव लिया है वो उसको फॉलो करने के लिए वॉट एवर इट टेक्स आई एम विलिंग टू डू। आप समझ सकते हो दशरथ महाराज की क्या क्या चैलेंज था उनके लिए, मतलब किसी के जीवन में ऐसा चैलेंज हो सकता है? कभी कभी आपको जैसे एक आर्मी के हमें ऑफिसर मिले थे, उनको उनका उनका जीवन में करियर में उनका जॉब क्या था पता है? जो भी ऐसे मर जाते थे ना वॉर में, वो बैड न्यूज़ लेके जाने का उनका हिज जॉब वॉज टू कन्वे द बैड न्यूज़। तो सोचिए इफ यू आर द कॉज ऑफ द बैड न्यूज़ क्या पेन होगा आपको। उनको बहुत पेन होता था जाके घर पे बताना। तो दशरथ महाराज तो बैड न्यूज के कॉज, और वो भी किसको निकाल रहे, अपने ही बेटे को। सो हाउ मच पेन ही मस्ट बी गोइंग थ्रू, व्हाट ही मस्ट हैव फेल्ट, दैट वी हैव टू अंडरस्टैंड। वी हैव टू अंडरस्टैंड हिज पेन। वो इतना डेस्परेट होते हैं वो राम को रखने के लिए, तो वो कहते हैं राम को कि राम तुम ऐसा करो, तुम मुझे बंदी बना लो और एंड यू टेक ओवर द किंगडम। He tells राम like that। और फिर कैके को बोलते हैं कि जब राम निकलते हैं वनवास के लिए तो दशरथ महाराज क्या बोलते हैं, राम तुम एक और दिन रुक जाओ, सारे जो राज्य का जो ऑपुलेंस है, जो वेल्थ है, कंफर्ट है, रॉयल कंफर्ट, उसको एंजॉय करो। तो भगवान राम तो बोलते हैं नहीं, अभी जो कल मेरे नसीब में नहीं, जो आज उसको एंजॉय करके क्या फायदा। सो ही लीव्स। सो वेन ही लीव्स, दशरथ महाराज स्टॉप्स राम और उनको रोक कर कहते हैं, अपने जो उनके जो कोषाधिकारी हैं, उनके जो ट्रेजरर है, उनको बुलाते हैं, बोलते हैं हमारे अयोध्या का जो पूरा ट्रेजरी है उसको आप जंगल में भेज दो राम के साथ। लेट अयोध्या बिकम फॉरेस्ट, लेट फॉरेस्ट बिकम अयोध्या। क्या लॉजिक देते हैं, बोलते हैं नोबडी कैन स्टॉप मी, आई एम द किंग, लेट राम हैव ऑल द कंफर्ट्स, लेट द होल ट्रेजरी गो देयर। तो कहके बहुत गुस्सा हो जाती है, अरे यू कांट गिव मी किंगडम विदाउट एनीथिंग लाइक दिस। तो देन दशरथ महाराज चैस्टाइज़ हर। बट सी वो जो वाव है ना, वाव जो दशरथ महाराज ने फॉलो किया प्रभु, वो आसान नहीं है। देखो उस समय राज्यवाद था, मोनार्की था, अभी क्या है प्रजातंत्र है, डेमोक्रेसी। तो राज्यवाद और प्रजातंत्र में बहुत बड़ा अंतर क्या है, राज्यवाद में मोनार्की में शक्ति दो चीज़ों से मिलती है, एक तो ब्राह्मणों का जो एडवाइजरी काउंसिल रहता है उनसे वो मार्गदर्शन लेकर कार्य करते हैं, और दूसरा राजाओं का जो वाव रहता है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट दे लिव बाय सर्टन वॉव्स एंड इंटीग्रिटी। तो दशरथ महाराज ने उसको फॉलो किया, वी हैव टू गिव हिम क्रेडिट फॉर दैट।
So therefore, it is very, very glorious what he did. But yes, वो हमारा मूड है एक कि अरे वो जो वैष्णव जिनको ऐसा दुख होता है ना, वो इस दुख में कहते हैं कि अरे राम को भेज दिया, वो मूड में बोल रहे हैं. But that doesn't mean they don't respect दशरथ महाराज. Because जब वो जो सीन है ना वाल्मीकि रामायण में डिस्क्रिप्शन है, जब भगवान राम को सुमंत्रा चैरियट में रथ में लेकर जाते हैं अयोध्या से बाहर, उस समय दशरथ महाराज को इतनी वेदना होती है, वो इतने दुख में भागकर रथ के पीछे आते हैं. सोचिए, भाग भाग कर आते हैं और कहते हैं राम लक्ष्मण रुक जाओ, सीता रुक जाओ, सुमंत्रा रथ को रोको, वो चिल्लाते हैं. और भगवान राम सुमंत्रा को देखकर कहते हैं सुमंत्रा रथ को तेज भगाओ. अब सुमंत्रा दोनों की आवाज़ सुन रहे हैं, दशरथ महाराज कह रहे हैं रुक जाओ और भगवान राम कह रहे हैं आगे फास्ट. धर्म संकट, और भगवान राम उसको सॉल्व करते हैं, हाउ ही सॉल्व्स इट. भगवान राम कहते हैं सुमंत्रा मैं जानता हूँ तुम्हारे मन में क्या चल रहा है, तुमको लग रहा है कि तुम्हारे महाराज कह रहे हैं रुकने को, तुम अभी फास्ट भगाओ, जब तुम वापस आओगे और दशरथ महाराज कहेंगे तुमसे कि तुमने क्यों नहीं रोका, तो तुम कहना कि तुमने सुना नहीं उनको. पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान, परम सत्यवान भगवान, अभी झूठ बोल रहे हैं. देखिए तो झूठ क्या है सच क्या है, वो एक परिस्थिति उस सिचुएशन में उस धर्म को समझना पड़ता है. तो जो दशरथ महाराज के साथ हुआ, इट्स अ धर्म कॉन्फ्लिक्ट बोलते हैं इसको. यू कांट जस्ट डू अवे विद इट. सो देयरफॉर वॉज इट राइट वॉज इट रॉन्ग, वी हैव टू अंडरस्टैंड इन दिस वर्ल्ड ऑफ ड्युअलिटी. यू नो वी व्हेन वी डू राइट समबडी एल्स, इट्स एट द कॉस्ट ऑफ समबडी एल्स जनरली. सो और दशरथ महाराज की जो दशा थी, वो जो जिस तरह से असहाय स्थिति में थे, ही वॉज सो हेल्पलेस. एंड ही सेड दैट ही रिमेंबर्ड इज ओन पास्ट. उन्होंने जब वो श्रवण कुमार को मार दिया था शब्द बेदी, उनके पास वो अस्त्र था, उनके पास वो स्किल था. सो देयरफॉर एनीवे इट्स अ लॉन्ग स्टोरी, बट वी शुड नॉट जज दशरथ महाराज. दशरथ महाराज इंटेंट वॉज ग्रेट. एंड वो जो मूड था, सोचिए भगवान को याद करते करते किसी ने प्राण त्याग दिया, बहुत बड़ा चीज़ है प्रभु. ऐसे गौर गोविंद महाराज बोलते हैं ना कि उनके गांव में एक बहुत बड़े एक्टर थे, एक बार उनको नरसिंह देव का रोल दिया था तो ड्रामा में उन्होंने एक्चुअली जो हिरण्यकश्यप बना था उसको जान से मार दिया, उसके ऊपर बहुत बड़ा केस हो गया. तो जज ने बोला नहीं नहीं, बाद में पूरा केस मालूम पड़ा कि एक्चुअली मैं दिस पर्सन इज इनोसेंट. फिर उनको दे रिलीज्ड हिम सेइंग दैट ही एक्चुअली वाज इनोसेंट. यू नो इन दैट मूड ही गॉट आवेश में आ गए वो नरसिंह देव. और बाद में आफ्टर सम ईयर्स दूसरे ड्रामा में उनको दशरथ महाराज का रोल मिला. और वो ड्रामा करते समय, ये रियल स्टोरी है, गौर गोविंद महाराज बोलते थे उनके गांव का एक कथा, एंड इन दैट सेपरेशन फ्रॉम राम ही एक्चुअली लेफ्ट हिज बॉडी. और ये अभी 1988 में जब रामानंद सागर का जब ये आया था रामायण आया था, तब उस समय भिंडी बाजार में एक मुस्लिम फैमिली था, उन्होंने कभी रामायण कभी सुना ही नहीं था लाइफ में. तो वो आदमी था, एल्डरली मैन था, वो बुजुर्ग व्यक्ति थे, वो मुस्लिम थे, तो वो रामायण पहली बार सुन रहे थे, देख रहे थे. जब वो ये प्रसंग आया जब दशरथ महाराज का, ही गॉट अ कार्डियक अरेस्ट एंड ही डाइड. दैट पेन ऑफ यू नो दैट फीलिंग पेन एंड सेपरेशन फ्रॉम द लॉर्ड, ये तो लाइफ का गोल है बाबा हमारा, कि वी कैन फील दैट सेपरेशन. सो लाइक दैट दशरथ महाराज इज एग्जाम्पलरी एंड वी हैव टू ग्लोरीफाई हिम एंड वी हैव टू ऑफकोर्स. इसमें और एक एंगल है, एक अभी हम कल शायद डिस्कस करेंगे, कैसे वो कैके से इतने नहीं, वो सो अटैच टू कैके एंड बिकॉज ऑफ दिस, दैट्स अनदर एंगल. बट दैट वी डोंट वी शुड नॉट जज इट. सी व्हेन लक्ष्मण तो अपने पिता को क्या क्या गाली देते ही, बट वो कॉन्टेक्चुअल था. बट जब लक्ष्मण इंट्रोड्यूस करते हैं अपने आप को और राम को, जब सुग्रीव से इंट्रोड्यूस करते हैं, अलग अलग जगह पर जब इंट्रोड्यूस करते हैं, लक्ष्मण ऑलवेज प्रेजेंट्स his brother and himself as sons and children of great Dasharatha Maharaj. Amesha. Or even when he was, even when they were fighting the war, he was chanting and he was seeking blessings of his father. So therefore, Dasharatha Maharaj ki galtiyon ko Lakshman ne pehchana, par Dasharatha Maharaj ko reject nahi kiya. Mistakes, you may make mistakes, but you are not a mistake. So Dasharatha Maharaj must have made a mistake in that sense that he listened to Kaikeyi, which we accept. Kaikeyi ko aise hi
वो वरदान दे दिया, वो गलत था, तो राम के भक्त कभी, राम के भक्त कभी उसको सपोर्ट नहीं करेंगे. बट दैट डजंट मीन दे विल रिजेक्ट दशरथ. मिस्टेक मिस्टेक है, पर दशरथ महाराज इज अ ग्रेट ग्रेटेस्ट डिवोटी, वन ऑफ द ग्रेटेस्ट डिवोटी ऑफ लॉर्ड राम. वो भी एक्सेप्ट करने का और गलती को भी एक्सेप्ट करने का और गलती से सीखने का. हम लोग क्या करते हैं मटेरियल वर्ल्ड में, इस वर्ल्ड में कोई गलती करता है तो उसको हमेशा के लिए क्रिमिनल बना देते हैं. वी वॉन्ट, वी आर लुकिंग फॉर आइडियल परफेक्ट एवरीथिंग 100 out of 100. ऐसा नहीं होता है. दशरथ महाराज ने कुछ गलती की, स्पेशली विद रिस्पेक्ट टू कैकेयी. मंत्रा, जैसे मंत्रा के, मंत्रा का तो बहुत बड़ा गलती था, वो मंत्रा को इतना बड़ा पोजिशन दे दिया उधर कैकेयी ने. दैट शी न्यू द इंटीमेट पास टाइम दैट दशरथ महाराज हैड गिवन हर इज क्वीन टू बून्स, तो उसको कैसे बताया, उसको कैसे बताना चाहिए. मंत्रा न्यू ऑल दैट, शी शुड हैव बीन इन हर पोजिशन एज अ सर्वेंट ओनली. सो लाइक दैट देर आर सम मिस्टेक्स दशरथ महाराज डिड, दैट ही वॉज हाउ मेनी ईयर्स, 35 years ओल्डर टू कैकेयी, एंड ही वॉज सो अटैच टू हर. शी वॉज वेरी ब्यूटिफुल एंड कौशल्या सबसे सीनियर मोस्ट थी क्वीन, बट वो कैकेयी को सबसे बड़ा पोजिशन दिया. और कैकेयी के पिताजी को मालूम था कि अरे ये तो बुजुर्ग हैं, मेरे मतलब मेरे बेटे से बहुत बड़े हैं एज में, वॉट इफ ही डाइज. सो दशरथ प्रोमिस्ड कैकेयी फादर दैट हर सन विल बी द किंग. तो ये सब माइंड में था दशरथ महाराज के, जब ये चल रहा था ना राज्याभिषेक का, ये सब कैलकुलेशन चल रहा था अंदर. ही वॉज रियली स्ट्रगलिंग टू बैलेंस. उन्होंने सब, ई टू केयर ऑफ ऑल द बिग प्रॉब्लम्स. भरत महाराज को भेज दिया, फिर उनको जनक, उनको नहीं बुलाया, कुशध्वज को नहीं बुलाया, सब ई टू केयर ऑफ द बिग प्रॉब्लम्स, बट स्मॉल प्रॉब्लम ही इग्नोर्ड. मंत्रा एंड शी क्रिएटेड हैवक. एंड बेसिकली ना दिस पास्ट टाइम इज वेरी इंपॉर्टेंट. दशरथ महाराज का जो पास्ट टाइम है उससे ये मालूम पड़ता है कि कैसे आप कितना भी प्लानिंग करो लाइफ में, सडनली कुछ तो गड़बड़ हो सकता है. सडन देर कैन बी अ चेंज, वन फोन कॉल, वन SMS. सो देयरफॉर आई थिंक वी शुड नो दिस एंड बी हम्बल एंड मूव ऑन. इज इट ओके राज परीक्षित प्रभु? और प्रभु जी कुछ प्रश्न ऐसे भी कहते हैं कि जब दशरथ जी और वसुदेव जी का कंपैरिजन करते हैं कि जानबूझ के नहीं किया वो, ठीक है. आप दशरथ महाराज और वसुदेव का कंपैरिजन करते हैं कि वसुदेव ने तो झूठ बोला जब भगवान ने कहा कि वसुदेव तो इतने सत्यपरायण थे कि कंस को भी उसके उनके ऊपर विश्वास था, और उसी कंस को झूठ बोलकर मुझे पुत्री हुई है बोलकर वो एक्सचेंज करके आ गए. तो भगवान के लिए वसुदेव ने झूठ बोला, दशरथ महाराज नहीं कर पाया ऐसा बोलते हैं. तो ये जो है ये हमको ऐसा कंपैरिजन नहीं करना चाहिए. ये थोड़ा टेक्निकली कर सकते हैं, बट द आइडिया इज वसुदेव वॉज गॉड सेंट्रिक. कृष्णा, वॉट एवर प्लीजेस कृष्णा ई विल डू. दशरथ महाराज इज धर्म सेंट्रिक. धर्म क्या है, सही क्या है वो. एंड वी, हम लोग मन सेंट्रिक हैं, माइंड सेंट्रिक. सो हमारा प्रॉब्लम है. सो वॉट वी शुड डू इज वी शुड टेक इंस्पिरेशन फ्रॉम बोथ वसुदेव एंड दशरथ महाराज. दशरथ महाराज ने ई डिडंट डिविएट, नो, इट्स अ वेरी ग्रेट थिंग प्रभु, वी कैन डू दैट. अगर जिंदगी भर अगर हमने अपने वॉस को फॉलो किया दशरथ महाराज जैसा, तो हमको कितना मर्सी मिलेगा. हमको कभी वो प्रॉब्लम नहीं होगा जो वसुदेव को हुआ. हमको चैलेंज दशरथ महाराज का जैसा चैलेंज होगा, इन द सेंस वी मे हैव टू अपहोल्ड द वॉस वी हैव टेकन, बट वी डोंट हैव टू वरी अबाउट यू नो प्लीजिंग कृष्णा सो मच दैट वी हैव टू ब्रेक ऑल रूल्स एंड लाई एंड मर्डर एंड ऐसा. कभी ऐसा प्रॉब्लम कभी नहीं आएगा हमारे लाइफ. आवर प्रॉब्लम विल बी टू फॉलो द रूल्स टू प्लीज कृष्णा. सो आई थिंक दैट इज द वे आई सी इट राज परीक्षित प्रभु. यस सर, बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू फॉर योर स्वीटनेस एंड फॉर आस्किंग दिस क्वेश्चन. आई वॉज अबाउट टू स्टॉप अर्लियर, बट अवर प्रभुजी सेड आई शुड कंटिन्यू फॉर सम मोर टाइम. यू कैन टेल मी व्हेन टू स्टॉप नाउ. यू सेड शुड कंटिन्यू बिकॉज ऑफ सम टेक्निकल नीड. सो दे हैव नो चॉइस बट टू सिट फॉर सम. हरे कृष्ण प्रभु. भगवान राम को हम एक आदर्श पुरुष के नाम जानते हैं. उन्होंने सीता के वियोग में एक ऑर्डिनरी आदमी की तरह लेमेंटेशन क्यों किया? किसने? भगवान राम. भगवान राम, अरे श्रृंगार रस है, प्यार है, तो उसमें यू हैव टू सी दैट ऑल्सो, नो हाउ टू बी अ लवर. यू कैन लवर लर्न फ्रॉम लॉर्ड राम. ही एक्चुअली लव मदर सीता. विप्रलंब इज अ नेचुरल, इट्स अ नेचुरल इमोशन. ये तो आप देख रहे हो सामान्य रूप में, पर जो
जो रस के जो कॉन्जियर्स हैं दे रिलिश इट, वाओ दैट सो मच ही लव्ड मदर सीता. कम से कम ये तो आरोप नहीं लगा सकते कि अरे उन्होंने प्रेम ही नहीं किया. प्रेम किया तो भी प्रॉब्लम, और इतना कैसे प्रेम किया. भगवान का क्या प्रॉब्लम है ना ये भगवान बनने का. हाउ कैन यू लव, हाउ कैन यू बी लाइक दैट इफ यू डिड नॉट डू दैट. ओ यू डिडंट लव हिज वाइफ, व्हाट इज दिस. सो लीला है आनंद. सो उससे क्या होता है ना प्रभु, जो हमारा जो कठोर हृदय है ना वो सॉफ्ट हो जाता है रामायण पढ़ के, रामायण सुन के. इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज मेनी टाइम्स रामायण है क्या, रामायण में आप देखोगे वो पूरा करुणा रस से भरा हुआ है. करुणा, बलिदान, समर्पण, संघर्ष, त्याग, प्रेम, ये सारे भावनाओं का ऐसा मंथन हुआ है रामायण में. और ये जो इतना इंटेंस है वो, इसीलिए रामायण के बारे में शास्त्र में कहा गया है कि बहुत सुंदर एक श्लोक आता है, वो मेरे को मिल नहीं रहा था, मुझे कुछ समय पहले तक वो याद था श्लोक. आई एम सर्चिंग फॉर दैट श्लोक. या आई गॉट इट, आई गॉट इट. तो रामायण के बारे में बहुत सुंदर वाल्मीकि रामायण में आया है वर्णन. तो ये देखिए, परस्पर विरोधी समानताएं बताई गई हैं, बहुत ध्यान से आप सुनिए. ये रामायण का सार है, अगर आप इसको समझ गए ना तो आपको समझेगा कि रामायण में ऐसे सारे पास्ट टाइम्स क्यों आते हैं. एक म्यूचुअली कॉन्ट्रडिक्टरी इमोशंस बताया है रामायण में. एक है कूजंतम राम रामेति मधुरम मधुराक्षरम आरुय कविता शाकम वंदे वाल्मीकि कोकिलम. तो पहले श्लोक में बताया गया है कि कविता शाकम, अगर वेदिक ग्रंथों को एक जंगल के साथ तुलना किया गया है, विशाल वृक्ष के साथ तुलना किया गया है, तो जो उसमें जो कविता नाम का जो शाखा है, तो उसमें जो कविता है बेस्ट कविता वो क्या है, वाल्मीकि. क्यों, उसमें उस ब्रांच में वाल्मीकि रामायण का जो ब्रांच है उसमें एक कोयल बैठा है. कूजंतम, वो कूजन कर रहा है कोयल. राम रामेति, वो राम का नाम का कूजन कर रहा है कोयल. मधुरम मधुराक्षरम, अत्यंत मधुर नाम भगवान राम का. और आरुय कविता शाकम, और इस कोयल का नाम क्या है, वंदे वाल्मीकि कोकिलम. इस कोयल का नाम है वाल्मीकि. और अगले ही श्लोक में आप देखोगे पूरा उल्टा बताया, वाल्मीकिर मुनि सिंहस्य कविता वन चारिता श्रृण्वन राम कथा नादन कोन याति प्रसांगतिम. अगर कविताओं का फॉरेस्ट है, वन है कविता वन चारिता, इस कविताओं के जंगल में एक बहुत बड़ा सिंह है, शेर, और उस शेर का नाम है वाल्मीकिर मुनि सिंहस्य, वो गर्जना कर रहा है. श्रृण्वन राम कथा नादन, वो राम नाद का की गर्जना कर रहा है वो शेर. कोन याति प्रसांगतिम, किस व्यक्ति का उद्धार नहीं होगा इससे, हर एक व्यक्ति का उद्धार होगा. अगर आप ध्यान से इसको सुनोगे तो आपको समझेगा कि परस्पर विरोधी समानताएं यहाँ पर प्रस्तुत की गई हैं. एक जगह पर वाल्मीकि को कोयल के साथ तुलना किया गया, और अगले श्लोक में शेर. अभी शेर और कोयल में कितना अंतर है. अभी आप कोयल को कितना भी ट्रेनिंग दोगे तो वो शेर जैसा गर्जना नहीं कर सकता, और शेर को भी कितना भी आप शास्त्रीय संगीत सिखाओगे वो कोयल जैसा नहीं गा सकता. तो ऐसे क्यों किया गया है, तो उसका आचार्यों ने उसका टीका टिप्पणी लिखा है कि कैसे जो शाब्दिक जो लिटरल मीनिंग है, साउंड है रामायण का, वो जो है वो कोयल जैसा है, एकदम मधुर है. और जो उसका जो गहन अर्थ है, डीप मीनिंग है, वो शेर के नाद जैसा है. क्योंकि जब शेर गर्जना करता है तो जो सारे जो छोटे पशु हैं जैसे खरगोश है, हिरन है, वो सब भाग जाते हैं. उसी प्रकार जब हम गहरा अर्थ रामायण का समझने का प्रयास करते हैं और उसके डीप मीनिंग में प्रवेश करते हैं, तो शेर की गर्जना के समान जो छोटे पशु जैसे गलत फहमियाँ, संशय, छोटे छोटे चीज़ों पर गुस्सा होना दूसरों के प्रति, ये जो हमारे जो बुरे विचार और जो नेगेटिविटी है, वो सारे पशु के समान है, वो सब भाग जाते हैं. सो देयरफॉर जो ध्वनि गूंजती है रामायण की, जैसे कथा की हमने आज, इस कथा को अगर हम प्रामाणिकता से श्रवण करेंगे तो एक मधुरता, एक मिठास का अनुभव होता है, एक सुकून मिलता है. जैसे कल हमने डिस्कस किया, बहुत लोगों ने बताया वो जटायु का पास्ट टाइम सुनकर सबको बहुत अच्छा लगा, जटायु ने क्या किया, कैसे किया, इट इज़ प्लीजिंग टू द हार्ट. पर व्हेन वी एंटर डीप इनटू द एस्पेक्ट ऑफ लस्ट
एंगर मिसअंडरस्टैंडिंग जब हम डीप मीनिंग में प्रवेश करते हैं तो फिर अंदरों चर्निंग होता है. सो वाई राम डिड समथिंग वाई क्राइड वाई डिड ऑल दिस इज टू मेक अवर हार्ट्स मोर सॉफ्टर टू अट्रैक्ट अस. कि रामायण को लोग ना अलग अलग ढंग से देखते हैं तो पर ये जो जर्नी है जैसे उत्तरायण उत्तरायण का मतलब क्या है जब सूर्य उत्तर की तरफ जाता है तो उत्तरायण दक्षिणायन उसी प्रकार रामायण मतलब राम जर्नी आयन मतलब जर्नी. और ये कितना पुराना है 880 BC में लिखा गया है. इट्स सो ओल्ड. और अगर किसी को साहसिक कहानी सुनना है जो एक मंत्रमुग्ध करने वाला जो एकदम बिविल्डरिंग बिविचिंग पास्ट टाइम्स वो रामायण है. ऐसी लीलाएं उसमें वर्णित हैं ऐसे कार्य भगवान के बताए गए हैं और साथ साथ में प्रोफाउंड फिलोसफी भी है गहन दर्शन भी है और जीवन के सबसे जो गुह्य प्रश्न हैं उनका उत्तर वो सब रामायण में आपको मिलेगा. और रामायण जो आप देखोगे ध्यान से तो ऐसे समय की बात करता है रामायण जहाँ पर देवता और मनुष्य सब साथ में उठते बैठते एक साथ रहते थे और उस समय पावरफुल मिस्टिक्स वर गाइडिंग दिस प्लैनेट. इट टॉक्स अबाउट अ टाइम जब लोगों के पास एक अलौकिक शक्तियाँ थी और अलग अलग प्रकार के मतलब बुराई और अच्छाई के बीच में जो संघर्ष है उसको बड़े ग्राफिकली बताया गया है रामायण में. और जो बहुत ही आप देखोगे लीलाओं में बहुत ही रहस्यवादी जादू सब है. इट्स वेरी मैजिकल मिस्टिकल. और ये सब लीलाएं जो हैं हमारे चित्त को पूरी तरह से आकर्षित करती हैं तो ये सब ठीक है. पर रामायण का एक दूसरा पहलू है और वो है भगवान राम के जो दिव्यत्व का इस पोजिशन ऑफ गॉडहुड. अगर हम वो एंगल से देखेंगे तो रामायण पूरा अलग एंगल लेता है क्योंकि रामायण में ये बताया गया है आपके विशेष रूप से मैं आपके प्रश्न को अभी ले रहा हूँ. रामायण का जो मेन जो मैसेज ये है कि अगर हम भगवान से प्रेम करेंगे तो भगवान हमारे साथ उसी तरह से आदान प्रदान करेंगे रेसिप्रोकेशन करेंगे. तो ये जो आप अब ये जो पाशा में आपने बताया उसका जो मूलभूत जो फाउंडेशनल जो उसका आधार है वो ये है कि लॉर्ड राम रेसिप्रोकेट्स. सो विद मदर सीता ही वॉज रेसिप्रोकेटिंग दैट लव और फीलिंग सेपरेशन. तो हमारी भारत का जो इंडिया का जो कल्चरल कॉन्शियसनेस है जो सांस्कृतिक चेतना है इंडिया का उसका फाउंडेशन रामायण है जहाँ पे बहुत ही इवॉल्व्ड इमोशंस को प्रोमिनेंस दिया गया है. तो इस रिलेशनशिप को हमें ग्लोरीफाई करना चाहिए. और विशेष रूप से रामायण को एक महाकाव्य कहा गया. आप देखोगे ना वैदिक जो ग्रंथ हैं उनको तीन श्रेणियों में उनका विभाजन किया गया है थ्री कैटेगरीज ऑफ वैदिक लिटरेचर्स. एक है वेदास. वेदों में आप देखोगे ना वेदों का जो मेन फोकस है वो साउंड के ऊपर है प्रोनंसिएशन के ऊपर है वेदों का. उसके बाद में आता है पुराण. पुराणों में अर्थ पर महत्व दिया गया है मीनिंग के ऊपर. पर ये जो काव्य ग्रंथ हैं उनमें जो है ना अर्थ से भी ऊपर भावार्थ या डीपर मीनिंग परमार्थ उसके ऊपर फोकस है. और सारे जो काव्य ग्रंथ में रामायण को महाकाव्य कहा गया है विच इज लाइक हाइएस्ट रसा यू कैन एक्सपीरियंस देयर ऑफ सेपरेशन फ्रॉम द लॉर्ड. तो उसको एक्सपीरियंस करने के लिए ही बिहेव लाइक दैट. अब चैतन्य महाप्रभु ने तो ऐसे ही किया. वो तो अपने बॉडी को अपने फेस को वॉज बैंगिंग अगेंस्ट द वॉल इन सेपरेशन फ्रॉम सीता. सो दिस इज ऑल इंटेंस हाइटेंड इमोशंस. हमारे बीच में आकर एक सामान्य पुरुष की तरह रहकर भगवान राम हमें आकर्षित कर रहे हैं. वी कैन बी अट्रैक्टेड टू हिम. सो लाइक दैट ही परफॉर्म दिस पास्ट टाइम्स. और हमें उसी दृष्टिकोण से उसी तरह से देखना चाहिए. एक बार अरे ये तो अभी पूरा अभी एक दो घंटा बैठना पड़ेगा आपको इधर से. उनको वनवास भेजा ही नहीं उन्होंने. ये गलत आप बोल रहे हैं. उनको वाल्मीकि मुनि के आश्रम में भेजा. रेडी. नो वी आंसर दिस क्वेश्चन इज आस्क माय फेवरेट क्वेश्चन. ये सबसे बड़ा आरोप गलत आरोप है. उनको वनवास नहीं भेजा. उनको वाल्मीकि मुनि के आश्रम में भेजा. माँ सीता को कहाँ भेजा? और आश्रम में महिलाएं भी थी. आश्रम बहुत फ्लरिशिंग आश्रम था. जैसे कैकेयी ने भेजा राम को वन में वैसा राम ने सीता को नहीं भेजा. बहुत बड़ा अंतर है वनवास में और वाल्मीकि मुनि के आश्रम. आश्रम मतलब जहां आश्रय मिलता है. और सीता माता क्यों गई? वो सीता माता को आपको पूछना चाहिए क्योंकि शी शुड नॉट हैव गॉन इफ शी इट वाज रॉन्ग. क्योंकि जब उनको रामचंद्र ने कहा कि आप वन में मत आओ मेरे साथ वो जबरदस्ती आई. उन्होंने धर्म को कोट किया. अभी सीता माता को तो धर्म से पूरी अच्छी तरह से वो परिचित थी. और हमारे आजकल के आधुनिक जो
टीका टिप्पणी देने वाले रामायण के, वो सीता माता को ऐसे प्रस्तुत करते हैं जैसे वो कोई बहुत ही अबला नारी थी जिनका शोषण किया गया। अरे सीता वॉज अ वेरी इंडिपेंडेंटली थॉटफुल लेडी, शी न्यू वॉट शी वॉज डूइंग एंड वॉट शी वॉज सेइंग। तो आप देखोगे रामायण में जब भगवान राम सीता माता को कहते हैं कि तुम मन में नहीं आ सकती, क्योंकि वो कह रही कि मैं आऊँगी आपके साथ, तो भगवान राम ने कहा कि वहाँ पे बहुत डेंजरस एनिमल्स हैं, ऐसा है, वो सब बताती हैं। तो सीता माता कन्विंस नहीं कर पाती भगवान राम को, तो फिर अल्टीमेटली ब्रह्मास्त्र चलाती हैं। वो कहती हैं कि हाँ, मेरे पिता जनक महाराज ने शायद मेरा विवाह एक स्त्री के साथ किया जो पुरुष के रूप में, तो एक क्षत्रिय के लिए कितना बड़ा अपमान है। तो भगवान राम कहते ठीक है ठीक है, आ जाओ मेरे साथ वन में आ जाओ। तो दैट मीन्स शी न्यू वॉट टू से एंड वॉट टू डू। सो इफ अगर वाल्मीकि मुनि के आश्रम में भेजने का जो कार्य किया भगवान राम ने, अगर वो गलत था राज्य के राजा के रूप से, तो माँ सीता सीता माता कुड हैव प्रोटेस्टेड अगेंस्ट इट। और हम सब मानते हैं जो भगवान राम ने किया एक पति के रूप में वो गलत किया, वो सब उसमें कोई गलत नहीं, सब मानते हैं उस बात को। पर भगवान राम केवल पति नहीं थे, वो राजा भी थे। हमारे यहाँ पे कितने लोग हैं जो राजा रह चुके हैं, किसी को मालूम है राजा का कर्तव्य क्या है, किसी ने राजा की जिम्मेदारी निभाई है? और लोग बोलते धोबीने का, धोबीने नहीं कहा, आप रामायण पढ़िए उत्तराखंड, हर गली में हर मोहल्ले में हर जगह पर लोग बात कर रहे थे इसके बारे में, पूरा मैस हो गया था। और मंत्रीगण बता भी नहीं रहे थे भगवान राम को। तो जब राम ने अपने मंत्रिसभा बुलाई और उनको पूछा, बड़ा डिटेल में स्टोरी है हाउ द मंत्री इज फाइनली एक्सप्लेन टू दैट एवरीबडी इन द किंगडम इज टॉकिंग अबाउट इट। तो भगवान राम को बड़ी वेदना हुई, ऐसा नहीं कि बड़े खुशी से सीता को भेज दिया और दूसरी विवाह कर लिया। उनके पिताजी के 365 रानियां थी। दशरथ महाराज को नारी कवच राजा भी कहा गया है, क्योंकि परशुराम जी आते थे सब क्षत्रियों का संहार करने का उन्होंने प्रण लिया था। तो और परशुराम ने यह भी कहा था कि मैं हर क्षत्रिय को मार दूंगा, पर दो ही अवस्था में नहीं मरूंगा, अगर वो क्षत्रिय अगर विवाह कर रहा है या नग्न अवस्था में तो मैं उसे नहीं मारूंगा, तो विवाह के अगर विवाह चल रहा तो मैं उसे नहीं मारूंगा। तो दशरथ महाराज का ऐसा सेटिंग था कि जैसे परशुराम मालूम प्रोड्यूस मिलता था कि परशुराम आ गए हैं गेट पे, तो तुरंत अपना शादी चालू कर देते थे। तो ऐसा करके 350 शादी कर लिया उन्होंने। तो उसमें से तीन प्रमुख रानियां थी, कौशल्या सुमित्रा करके। तो भगवान राम कह सकते थे मेरे पिताजी के 350 रानियां थी, तो मैं भी 4-5 रख लेता हूं। तो उन्होंने नहीं रखा, उन्होंने एक ही पत्नी रखा। तो जब सीता माता को उन्होंने आप कह रहे हो निष्कासित कर दिया, भेज दिया, तो उसके बाद वो दूसरा विवाह कर सकते थे। पर सारे यज्ञ अनुष्ठान में पत्नी का रहना जरूरी होता है, तो उसमें भगवान राम ने अपनी पत्नी का एक सोने का एक डीटी बनाया और उनके थ्रू वो करते थे। तो दैट मीन्स ही वॉज फॉलोइंग धर्मा। वो धर्म संकट था उनका, एक बहुत बड़ा चैलेंज था। ही वॉज नॉट डूइंग इट ग्रेट जॉय, चलो रीड यू नो गेट रीड ऑफ मदर सीता। इट वॉज एक्सट्रीमली पेनफुल। पूरा डिस्क्रिप्शन है हाउ लक्ष्मण को बोलते हैं कि अब मैं जीवन में एक दिन भी खुशी से नहीं रह पाऊंगा। एंड वेन मदर सीता अंडरस्टूड द चैलेंज दैट राम फेस्ड, एंड शी ऑल्सो एक्सेप्टेड दैट चैलेंज, शी न्यू वॉट अवर हजबेंड वॉज गोइंग थ्रू, एंड शी ऑल्सो क्राइड इन द आश्रम इन सेपरेशन फ्रॉम राम, एंड राम क्राइड इन सेपरेशन फ्रॉम सीता इन अयोध्या। प्रभुपाद उदाहरण देते हैं, दिस इज द हाइएस्ट एग्जाम्पल ऑफ विरह। तो वो चटनी का एग्जाम्पल देते हैं प्रभुपाद, कि चटनी इंडिया का क्विजिन में इट इज सो तीखा भी रहता है, पर वो नहीं खाया ऐसा भी नहीं हो, यू हैव टू ईट इट ऑल्सो, यू वॉन्ट टू टेस्ट इट ऑल्सो, बट यू कांट, इट्स वेरी हॉट ऑल्सो। तो शिला प्रभुपाद कहते हैं कि ऐसा है कि वो हॉट शुगर केन जूस जैसा है, इट्स हॉट बट इट्स इरेजिस्टिबल। तो दिस इज अ वेरी हाई लेवल ऑफ रसा। तो ये अनुभव कर रहे थे भगवान सीता माता के साथ, एंड देयरफॉर मदर सीता। अब ये सब लेटर है, फर्स्ट वी हैव टू अंडरस्टैंड। जो आप बोल रहे थे ना अरण्य कांड में जो भगवान राम रो रहे हैं, कम से कम उससे ये तो साबित होता है कि वो प्रेम करते थे। कम से कम ये तो आरोप नहीं लगा सकते कि वो प्रेम नहीं करते थे, ठीक है? अभी ये प्रूव हो गया कि प्रेम करते थे, फिर ये हमें डिस्कस करना है कि फिर क्यों भेजा। देन धर्मा कम्स इन टू प्ले, कि ये जो कॉम्प्लिकेशन है, अगर प्रेम नहीं करते तो सीधा यू नो स्पष्ट है कि यार ये प्रेम करते नहीं तो छोड़ दिया, बट समबडी लव्स हर सो मच और पूरा इतना बड़ा युद्ध कर लिया,
ऐसा कोई है आज के तारीख में, ऐसा कोई करेगा पत्नी के लिए? जैसे एक हमारे मुसलमान भाई मित्र थे, उन्होंने कहा वो जाने वो लोग कौन थे जो अपने महबूब के लिए पूरी दुनिया से लड़ लेते थे। हमारे घर में तो मेरे महबूब से इतनी लड़ाई होती है मेरी, उसी को संभाल, उसी वही खत्म नहीं हो रहा है मेरा लड़ाई। तो ऐसा एक बता रहा था एक आदमी, तो अपने लाइफ में इतना प्रॉब्लम है, वी कांट हैंडल यू नो, एंड वी आर टॉकिंग अबाउट, एंड दिस इज अ ग्रेट एग्जांपल हाउ टू लिव बाय वॉर। नाइन्थ कैंटो में प्रभुपाद लिखते हैं परपोर्ट में, ही इज टीचिंग अस हाउ टू लिव बाय द वॉर्स। सो ही टुक केयर ऑफ हर, ही फॉट अ होल वॉर फॉर हर, इफ ही डिडंट लव हर ही वुडंट हैव फॉट अ वॉर। सो ही लव्ड हर, एंड देन ऐसा ट्विस्ट हो गया, ऐसा सिचुएशन आ गया लाइफ। सो वी ऑल विल गो थ्रू, आई सेड ना बिगिनिंग, वी ऑल विल गो थ्रू सिचुएशन वेयर विल बी जज्ड, मिसजज्ड रॉन्गली, एंड किंग एज अ रेस्पॉन्सिबिलिटी, किंग का जो मैंडेट है ना, मैंडेट इज द सिटीजन्स। सो ही हैज़ टू डू फॉर द सिटीजन्स, फॉर द सिटीजन्स वॉन्ट, इट इज देयर फॉल्ट। वी हैव टू ब्लेम नॉट राम, वी हैव टू ब्लेम द सिटीजन्स ऑफ अयोध्या। और रामायण है ही ऐसा प्रभु, रामायण पढ़ के ना वो डिस्टर्ब, थोड़ा तो डिससेटिस्फैक्शन होना ही चाहिए। जैसे मैंने लंका में, श्रीलंका में जब यात्रा गया था हमारा, तो मैंने रामायण राम युद्धकांड किया, कुंभकर्ण तक की मारा, आगे गए नहीं हम लोग, तो लोग पूरा ऐसे हो गए, अरे लास्ट देर एक्सपेक्टिंग, दो घंटा क्लास किया पूरा, एंड में देर लाइक यू नो व्हाट इज दिस, आर वी गोइंग टू डिस्कस दिस पास्ट टाइम इन द फ्लाइट। उनको लगा कि सब फ्लाइट में भी साथ में थे, मैंने कहा नो ओवर। फिर गोविंद प्रभु आए, गोविंद प्रभु ने कहा दिस इज डिलिबरेटली डन बिकॉज रामायण इज मेंट टू क्रिएट अ लिटिल डिससेटिस्फैक्शन इन योर हार्ट। रामायण इस रामायण को करुणा रस को इस तरह से आपके हृदय में वो करता है कि यार ऐसे क्यों हो गया यार, वाई। सो दैट्स वाई राम ना एज अ हस्बैंड शुड नॉट हैव डन दैट, वी हैव नो नो बडी डाउट्स इट, गलत है वो, एक हस्बैंड को ऐसा नहीं करना चाहिए। बट इफ द हस्बैंड इज अ किंग देन वॉट, तो आप बोलोगे मदर सीता इज ऑल्सो सिटीजन नो, देर आर मेनी वेज ऑफ सीइंग इट। दैट फोर ही डिंट banish her like KK banished Ram, he sent her to an ashram, he took care of her, so like that। aur ye jo hai na isko bahut glorify kiya jata hai bahar ki duniya mein na, when that love when they are not together and love creates barrier and separation, that is glorified। wo sirf bhagwan Ram ke case mein thoda usko wo log personally le lete hain। Sita accepted, Sita tells Lakshman that what Ram did is dharmochit। Sita has no problem, but our historians have problem, our feminists have problem, Sita has no problem in going to the forest। अभी वो हमारे 1999 में कारगिल वॉर में वो विक्रम बात्रा वो मर गया, शहीद हो गया, उसकी गर्लफ्रेंड थी डिम्पल, तो वो उसका पूरा स्टोरी बहुत ड्रामेटिक स्टोरी था वो, एंड शी इज वेरी यंग ब्यूटिफुल दैट टाइम, फॉर देन ही डाइड, ही बिकेम अ मार्टिर, एंड शी टुक अ वॉ आई विल नॉट मैरी, उसको ग्लोरीफाई किया गया। शी वुड हैव मैरिड, शी वाज अ यंग गर्ल, शी वाज नॉट इवन मैरिड, बट दैट्स हाउ शी सेलिब्रेटेड हर लव। व्हाई डोंट यू सेलिब्रेट राम्स लव लाइक दैट, ही नेवर मैरिड अगेन, ही लव्ड मदर सीता सो मच, वो सैक्रिफाइस नहीं है। व्हाई वी गिव हिम द लेबल ऑफ मेल शैविनिज्म, व्हेन ही इज क्राइंग लाइक दिस इन सेपरेशन, दैट वी शुड शो टू द फेमिनिस्ट, देखो ऐसा कोई रो रहा है पत्नी के लिए, क्या व्हाट अ ग्रेट लवर ही मस्ट बी नो, that also is criticized, so what to do, that is a problem। so we can glorify Lord Ram like that। maine london mein last year, london mein jo crowd hai na 2017 mein, char lecture diya in defense of Lord Ram, seminar tha temple hall mein, and london congregation is very highly intense, wahan pe once a week to pura women take over karte hain, wo men se piche chup jate hain baithte morning program mein। It's a Western countries, you can't, it's not like India, you can't say one word here and there, and it was so amazing, 4 days in defense of Lord Ram, only Lord Ram's character and comparing, of course this pastime was the main Ram, isko par detail mein discuss, shlok ke saath analysis, if 4 classes mein, in the temple hall, not a single person had objection, nobody asked question, to mere ko bahut acha laga, main bola wah, it was a compliment in one sense, because they are very sensitive, they get very upset with if you say anything remotely hinting at male chauvinism, so
उनका सर्टिफिकेट मिल गया तो अभी मुझे थोड़ा डर नहीं है. सो आप लोग थोड़ा रामायण पढ़िए और भगवान राम के चरित्र को, जो आदर्श उनका जो चरित्र है, उसका गुणगान कीजिए, लोगों में इसका प्रसारण कीजिए. और रामायण का जो मैसेज है, यू नो दैट शुड बी स्प्रेड. पीपल शुड अप्रिशिएट लॉर्ड राम. और जिस तरह से आजकल हमारी संस्कृति को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है, वी शुड प्रोटेस्ट अगेंस्ट इट.